नमो जी नारायण। हे सिमंदर स्वामी, आपनी आ हाजरीनी अंदर आजे पर्युषण माणवा मळ्युं छे, मारा माटे एक आ अनोखो अनुभव छे। हे परमात्मा, ઘણું બધું આપણું સાંભળ્યું હતું, આજે હું સાક્ષાત અનુભવ કરી રહ્યો છું। મારા જીવનમાં આવો ચમત્કાર ક્યારે થયો ન હતો, એવો થઈ રહ્યો છે। અત્યારે જે ભક્ત યોગનો માર્ગ મળી રહ્યો છે મને, મારા વ્યવહારિક જીવનની અંદર, મારા ડે ટુ ડે લાઈફની અંદર, મારા આધ્યાત્મિક પ્રવાસની અંદર, દરેક ક્ષેત્રની અંદર એક અદ્ભુત ખુલાસો મળ્યો છે, રસ્તો મળ્યો છે, કંઈક મેળવી શકવાની સંભાવના દેખાઈ રહી છે અને એમાં હું સફળ થઈશ એવું લાગી રહ્યું છે। હે પરમાત્મા, ઘણી વખત હું એ હારવાની ફિલિંગની અંદર ઘણા ઘણા દિવસો અને મહિનાઓ કાઢેલા છે મેં, પણ આજે જે સ્પર્શ થયો છે આપની હાજરીનો, એ હવે મને કોઈ દિવસ હારવા નહીં દે એની ખાતરી થઈ ગઈ છે। બસ હે પરમાત્મા, આવી કૃપા મારા ઉપર કરતા રહેજો। ભલે ભાવ રૂપે ના મળ્યો પણ નામ રૂપે મળ્યો ખરો, ભલે ભાવ રૂપે ના મળ્યો પણ નામ રૂપે મળ્યો ખરો, ભલે રૂપ તબ દીઠું નહીં, ભલે રૂપ તબ દીઠું નહીં, પ્રતિમા સ્વરૂપે મળ્યો ખરો, પ્રતિમા રૂપે મળ્યો ખરો, ભલે વદન તવ દીઠું નહીં પણ વચન તારા મેં ગ્રયા, વચન તારા મેં ગ્રયા, વચન તારા મે ગ્રયા, સુખ શાંતિ સમૃદ્ધિ સમાધિ, સુખ શાંતિ સમૃદ્ધિ સમાધિ, સિદ્ધિ સુખ મે કર ગ્રયા, સુખ શાંતિ સમૃદ્ધિ સમાધિ, સુખ શાંતિ સમૃદ્ધિ સમાધિ, સિદ્ધિ સુખ મે કર ગ્રયા પ્રભુ, સિદ્ધિ સુખ મે કર ગ્રયા,
આજે એવો કોન્ફિડન્સ આવી ગયો છે, સુખ શાંતિ સમૃદ્ધિ અને સમાધિ અને સિદ્ધિ સુખ આ બધું મેળવવાને હું તૈયાર પણ છું અને કાબેલ પણ છું એવો કોન્ફિડન્સ આપની કૃપાથી મળ્યો છે. બસ આમાં હું સફળ થાઉં, આપનો સંગાથ મળી ગયો છે એટલે કોન્ફિડન્સ વધી ગયો છે. પરમાત્મા આમાં હું આગળ વધું એવી કૃપા કરશો. મહવી દેહ તણી જે અષ્ટમી નામે વિજય પુષ્કલવતી લખ પૂર્વ 84 વર્ષનું આયખું લઈ જગ ધણી લખ પૂર્વ 84 વર્ષનું આયખું લઈ જગ ધણી શ્રેયાંશ નૃપકુલ સરોવર સુત સત્ય કીર હંસરો શ્રેયાંશ નૃપકુલ સરોવર સુત સત્ય કીર હંસરો અંતરે ધરી ભવ કીધો ભવ ફેસલો ધરી ભવ કીધો ભવ ફેસલો સુરત લયા પ્રભુ અંતરે જ્યારે તમે સુરત લયા સુરત નમી પ્રભુ અંતરે જ્યારે તમે તબ મન પર્યવ જ્ઞાન ચોથું તત્ક્ષણે લાધ્યું અને તબ મન પર્યવ જ્ઞાન ચોથું તત્ક્ષણે સાધના બની કેવળી કરી સાધના બની કેવળી વિચરી રયાવની તલે વિચરી રયાવની તલે મુજ મન તણા આમાવીને આવીને વિચરો તમે
ભલે હું ભરત ક્ષેત્રમાં ભારત દેશની અંદર વસી રહ્યો છું, પણ મારા મનના માહી દેહની અંદર આપ આવીને વિચરણ કરો અને મને ચલાવો, મારા આખા અસ્તિત્વને ચલાવો. હે પ્રભુ, આવી કૃપા હું માંગી રહ્યો છું અને આ કૃપા તો અવશ્ય આપ કરી શકો. હું મહાવીરે ક્યારે પહોંચું અને કૃપા ક્યારે મળે એ તો બહુ લાંબી વાત છે, પણ તત્ક્ષણ જશ નાઉ હમણાં હે પ્રભુ આ મનના મહાવીરની અંદર આપ પ્રવેશો. હું આહ્વાન કરું છું અને વિચરણ કરો, મને વિચરણ કરાવો આપના માધ્યમથી એ પરમ લક્ષ્યને પહોંચવા માટે, એ પરમ હિતને પામવા માટે. બસ કૃપા કરો, કૃપા કરો. ક્યારેક પ્રભુ મુજથી હતો, ક્યારેક પ્રભુ મુજથી હતો, તુએ ગણો દ્રવ્યાર્થ ભી. ક્યારેક કાળા કણ કણા પ્રભુ મુજતણી અવળી ગતિ, ક્યારેક કાળ તણા બળે પ્રભુ મુજતણી અવળી ગતિ. ક્યારેક પ્રભુ મુજથી હતો, તું વેગણો દ્રવ્યાર્થ ભી. ક્યારેક પ્રભુ મુજથી હતો, તું વેગણો દ્રવ્યાર્થ ભી. ક્યારેક કાળ તણા બણે પ્રભુ મુજતણી અવળી ગતિ, ક્યારેક કાળ તણા બણે પ્રભુ મુજતણી અવળી ગતિ. સમકાળમાં રહેવા છતાં, સમકાળમાં રહેવા છતાં, સમક્ષેત્ર પ્રભુ મુજ ના થયું, સમક્ષેત્ર પ્રભુ મુજ ના થયું, સમક્ષેત્ર પ્રભુ મુજ ના થયું. પણ આજ ભાવ ભર્યા હૃદયમાં આપનું વિચરણ થયું, વિચરણ થયું, વિચરણ થયું, વિચરણ થયું. પણ આજ આપ ભાવ ભર્યા હૃદયમાં આચરણ થયું, વિચરણ થયું, વિચરણ થયું, પ્રભુ આપનું વિચરણ થયું, પ્રભુ આપનું વિચરણ થયું. હે પ્રભુ, બસ આવું વિચરણ શરૂ થઈ ગયું છે. હું ભક્તિ યોગની ચરમ સીમાએ પહોંચ્યો છું હે પ્રભુ, આપની કૃપાથી. દાસત્વ મેં ગ્રહણ કર્યું છે, બસ હવે આગળ વધવું છે. અને આ વિચરણમાં બહુ મજા આવે છે, કારણ કે મારે કંઈ કરવાનું જ નથી. હવે વિચરણ હું જે કરીશ એ તારા માધ્યમથી કરીશ, એટલે મને કોઈ થાક લાગવાની વાત જ નથી. હે પરમાત્મા, મારે કોઈ હારવાની પણ વાત નથી, મારે કોઈ જીતવાની પણ વાત નથી. સમ ક્ષેત્ર અને સમકાળમાં આપના વિચરણથી સહજપણે આવી જવાય છે. હે પ્રભુ, બસ આવી કૃપા હંમેશા રહે એવી કૃપા કરશો. જાણ્યું હતું, સુણ્યું હતું કે નાથ હૃદયે આવતો, જાણ્યું હતું, સુણ્યું હતું કે નાથ હૃદયે આવતો, ભક્તો તણી સવી આરજુને હૃદયમાં અવધારતો,
ભક્તો તણી સવી આરજોને હૃદયમાં વધારતો આજ થયો આનંદ કે અનુભવ કહો તો ચાલશે આજ થયો આનંદ કે અનુભવ કહો તો ચાલશે જળમતી અને જળરતી સમા મુજને દીધો આનંદ જે ઓ જળમતી અને જળરતી સમા મુજને દીધો આનંદ જે યક્ષ ચંદ્રાયણ તમારા પાદ પદ્મો નિત રહે જે યક્ષ ચંદ્રાયણ તમારા પાદ પદ્મે નિત રહે પંચાંગુલી જય લક્ષ્મી શાસન દેવી સેવારત રહે પંચાંગુલી જય લક્ષ્મી શાસન દેવી સેવા વ્રત રહે જો કર ગરી વિનમૂછતા જો કર ગરી વિનમૂછતા મમ ભૂમિ એ પગ ન વિઠવે જો કર ગરી વિનમૂછતા સાંભળો પ્રભુ સાંભળો સાંભળો મુજ સાંભળો ફોગટ બધિયા વ્યર્થ વાતો ફોગટ બધિયા વ્યર્થ વાતો બાજુએ મૂકી દીધી ફોગટ બધિયા વ્યર્થ વાતો બાજુએ મૂકી દીધી તવ દર્શ કેરો ભીષ્મ સંકલ્પી થયો હું આજથી તવ દર્શ કેરો ભીષ્મ સંકલ્પી થયો હું આજથી આયુષ્ય છે મુજ અલ્પને છે વિરાટ આય ખુતાહરું આયુષ્ય છે મુજ અલ્પને છે વિરાટ આય ખુતાહરું ભવ પૂર્ણ આ થતા જ બસ મુખ જોઈશ પ્રભુ તાહરું ભવ પૂર્ણ આ થતા જ બસ મુખ જોઈશ પ્રભુ તાહરું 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 હે પ્રભુ મારું આ આખું આ અત્યારના બહુ અલ્પ છે તારી સામે
અમારે અહીંયા ભરત ક્ષેત્રની અંદર જ્યારે કુંથુ અને અરનાથ ભગવાનની વચ્ચેના અંતરમાં આપનો જન્મ થયો હતો, અત્યારે આપ કૈવલ્ય ભૂમિમાં છો, કેવળ જ્ઞાન સ્વરૂપે છો, ને હજી તો આપનું વિચરણ ઘણા વર્ષો છે અમારા ભરત ક્ષેત્રની કમ્પેરિઝનમાં. બસ આજે હું એવું માંગુ છું ત્યાં મારું નાનું સુ આયખું પતાવીને આપના શરણમાં, આપના ચરણમાં આવીશ, ને આપ બતાવશો એ રીતે હું ચાલીશ અને મારું પરમ મંગલ કરીશ. આ પર્યુષણના માધ્યમથી હે પરમાત્મા, આજ એવો દિવ્ય આપની આ દિવ્ય વાણી, આપની આ દિવ્ય હાજરી અને દિવ્ય કૃપા અદ્ભુત થઈ રહી છે. જે ભાવ કરું છું એ શબ્દો સામે આવી જાય છે, કેવી રીતે આવે છે એની મને ખબર જ નથી. આવું અજબ ગજબનું સંમેલન થઈ રહ્યું છે અંદરનું અને બહારનું, અને મારે જે કેવું છે એ કહેવાય જાય છે. બસ આવું આપની પાસે આવીને આગળનો રસ્તો ચાલવા હું આવી રહ્યો છું. આપે બતાવેલ માર્ગ ઉપર અહીંથી હું તૈયારી કરીને આવીશ. આ મારું કમિટમેન્ટ છે આજના ભક્તિ યોગ રૂપે એની ચરમ સીમા સુધી પહોંચીશ અને પછી આપની પાસે હાજર થઈશ. બસ આવી કૃપા કરો જે મારી આ ભાવના છે સફળ થાય અને એ પરમ લક્ષ્યને હું પ્રગટ કરું, એવી કૃપા કરો, એવી કૃપા કરો, એવી કૃપા કરો, એવી કૃપા. નમો જીરાણ. કેમ છો? જલસા બસ આવા જલસા રોજ રહેવા જોઈએ ભાઈ. હે, આ સુખ દલદલમાં ન ચાલે. બરાબર ને? સમજાઈ ગયું ને? નાના નાના દલમાં નહીં જોઈએ, મોટું મોટું જોઈએ કે નહીં? ફરીથી આપણે સવારથી જે ભક્તિ યોગની ધારાની અંદર વહી રહ્યા છે એના સ્ટેપ્સ રિપીટ કરીએ. સબસે પહેલા ક્યા હૈ ભક્તિ યોગ કે પ્રક્રિયા કે અંદર? શ્રવણ. હા, શ્રવણ કિસકા કરના હૈ? શ્રવણ કુમાર કા. હે, શ્રવણ કિસકા કરના હૈ? કિસકા શ્રવણ કરના હૈ? પ્રભુ કે ગુણ કા. હા,
जो ऐसा अनंत अस्तित्व है उनके गुण का श्रवण करना है। ये पहला स्टेप है। जब हम किसी के बारे में जानेंगे, श्रवण करेंगे, तो हम उसके समीप, हमारी और उनके बीच में जो गैप है वो क्लोज होते जाएगी, है कि नहीं। और ये अनंत का अस्तित्व है, उसको जानने में तो 50 भव भी कम पड़ेंगे, लेकिन हमारी जितनी जरूरत है उतना तो काम हो जाएगा। तो वो श्रवण द्वारा बार बार सुनना है। लेकिन क्या होता है, ये श्रवण के धंधे में ही लग जाते हैं। इधर श्रवण करो, उधर करो, उधर करो, उधर करो। ऐसे होटल का ऐसे होता है ना खाना, चलो आज ये होटल का खाना खा लो, कल उधर खा लो, कल उधर खा लो, कल उधर खा लो, सब खा के आए और सब गया गटर में। वैसे ही श्रवण का होता है। क्यों होता है? क्योंकि श्रवण जो हम करते हैं वो बुद्धि से करते हैं। श्रवण जो हम करते हैं बुद्धि के प्रयोग से करते हैं। यहां जो श्रवण बताया बुद्धि के प्रयोग की बात नहीं की है। बुद्धि के प्रयोग से करेंगे तो ये होटल वाली बात हो जाएगी, एक होटल से बीच दूसरे, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, यानी एक प्रवचन से दूसरे में, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, एक महाराज को पूरा किया दूसरे महाराज में, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, ये चलते रहेगा। लेकिन हम वहां के ये जिंदगी भर यही धंधा चलता रहेगा, श्रवण ही करते रहो, श्रवण ही करते रहो। अरे जितना खाना खाते उसमें से कुछ तो हजम हुआ है कि नहीं, चेक तो करो। हाँ, अरे वो मेरा काम थोड़ी है, वो हुजरी का काम है। क्या बोलेंगे? वो मेरा काम नहीं है, वो तो हुजरी का काम है, मेरे डाइजेस्टिव सिस्टम का काम है, वो मेरा काम नहीं है। आप खाना खाते हो तो पचाने की जिम्मेदारी लेते हो? हाँ, बस वही हाल श्रवण में होता है। खाना खा लिया लेकिन पचाएगा कौन, वो मालूम नहीं अपने को। वो अच्छा लगा, अंदर गबड़ा दिया, बस एक का पूरा हुआ दूसरे में चले गए, दूसरा का पूरा तीसरे में चले गए, पचाएगा कौन? अरे वो है ना अंदर, वो काम करते रहेगा, वो तो हमारा ईमानदार आदमी है। ये हाल है ना हमारा, आवाज हाल छे ना अपना, है पचावानू जवाबदारी कोई नहीं अपनी। आपड़ी जवाबदारी शू? खावानी भाई, पचावे तो भाई ये ओजरी पचावे, मारू काम थोड़ी छे। बस आज बात आपड़े श्रवण में आवे छे कि जेटलू श्रवण करिए छे भगवान आज कर, आज बात करे छे। आ नौकार मंत्र नी शिबिर छे ने एनी अंदर पहली वात आज आवे, भाई तू एक लाइन सांभळ, एक लाइन सुनो और उसको हजम करो जीवन में अनुभव के द्वारा। हमारी भारतीय परंपरा के अंदर पहले यही प्रथा थी शिक्षण की। अब क्या हो गया, वो बच्चा अभी 3 साल का नहीं है, उसका जितना वजन है उसका बस्ते का उतना वजन होता है। वो PhD वाला वो नर्सरी की बुक्स बनाता है, वो कैसे बनेगी बताओ मुझे। जो PhD में पास हुआ है वो नर्सरी वाले की बुक्स बनाता है, उसको लगता है कि मैं ये भी ज्ञान दे दूं, ये भी दे दूं, वो भी दे दूं। अरे भाई सामने देख तो सही कि वो पचा पाएगा कि नहीं, कितना डाइजेस्ट होगा। कुछ नहीं, घुसड़ते जाओ, घुसड़ते जाओ। हाँ, तो जो बुढ़ापा हमें 60 साल में आया उसे 6 साल में आ जाएगा, आता है कि नहीं। यही होता है, यही हो रहा है। और फिर क्या, स्ट्रेस, मेरे बच्चे को ये हो रहा है, मेरे बच्चे को हो रहा है, ये हुआ, वो हुआ, ये दूसरी धारा शुरू। अरे पहले काम जो करना है सही करना है वो तो कर, लेकिन ये बताने वाला कौन है? कोई नहीं।
ये पर्यूषण किस लिए? हाँ, ऐसे भगवान की शरण में आएंगे, कृपा स्वीकारने आएंगे तो वहां रास्ता मिलता है, जीवन जीने का रास्ता मिलता है। वो जीवन जीने के लिए नहीं है, वो जीवन समाप्त करने के लिए। आज तक हम जो शिक्षण लिए वो क्या है? खुद को समाप्त करो, दूसरे को समाप्त करो, है कि नहीं? हाँ, वो मेरे दूसरा मेरे से आगल निकल जाते हैं, उसको खींचो, मेरे से आगे कैसे जाएगा वो? खींचो उसकी टांग, खींचो। नहीं खींचेंगे तो हम चार जन मिलके खींच डालेंगे। हाँ? क्यों, ये वन टू वन काम नहीं होता है तो क्या होगा? वो पांच छह सात जन मिलेंगे, चल आज इसको ले लेते हैं। वो सबका दुश्मन है वो छह सात का। क्यों? क्योंकि वो छह सात से आगे निकल रहा है वो अकेला। यही होता है कि नहीं हमारे जीवन में? तो श्रवण, श्रवण यहां श्रवण का अर्थ ये है, मात्र सुनना नहीं, सुन के अंदर उसका परिणमन करना। जो भी सुना है, हाँ, आप ये करना चाहते हैं कि खाली श्रवण करना है, खाली सुनना है? देखो श्रवण शब्द के अर्थ क्या होता है, श्रव वत्ता वण, श्र वत्ता वण यानी श्रव यानी सुनो और वण यानी जीवन में उतारो। अगर ये नहीं किया ना तो डायरिया हो जाएगा, और ये ही होता है। ये कौन सा डायरिया? जो दिखने वाला अदृश्य डायरिया है, इसको इंटेलेक्चुअल डायरिया कहते हैं। क्या कहते हैं? हाँ, ये इंटेलेक्चुअल डायरिया होता है, उसी का कारण है डिप्रेशन। तो भगवान ने जो भक्ति योग के अंदर पहला बताया, श्रवण, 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 बोलो श्रवण, श्रवण। हवे वणवानू तैयार छे भाई? वणसो ने, रोटली नहीं हो, जे हांभळ्यो एने वणवानू जीवन मां, वण वण। हा, समझ में आ गया ना? अने वणता वणता शू करवानू? हाँ, कीर्तन, पहला कीर्तन। स्मरण क्यारे होय? जारे हामे न होय त्यारे। वणता होय त्यारे शू? कीर्तन। हा, आ तमे वणता वणता जो कीर्तन करो, तमारी रोटली नो स्वाद जो, पूछे क्या क्यांथी ल्यायो आ बधु, आ कयो मसालो नाख्यो तो, तमारी रसोई मां कयो मसालो हतो? हा, कीर्तन करते करते धंधा करो, देखो क्या होता है। कीर्तन करते करते नौकरी करो, कीर्तन करते करते व्यवहार करो। यस, फैंटास्टिक फॉर्मूला है। शुद्धिकरण होता है मेरा, हमारा और हमारे संपर्क में जो आते हैं उसका, दोनों का। क्योंकि जब हम शुद्ध होते हैं, ये कीर्तन का परिणाम क्या होता है? ये परमात्मा, अनंत गुणधारी परमात्मा का गुण हमारे अंदर ट्रांसफर होता है कीर्तन करते करते। किया था ना हमने सुबह, और एक बार हो जाए? हाँ? हो जाए। कौन सा वाला? कौन सा पसंद है कीर्तन? राम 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 धुन राम राम राम, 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 राम
રામ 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 અવાજ નહીં આ રહા અરે આપકી આવાજ મેં પૂછ રહા હું રામ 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 ધૂન રામ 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 ધૂન રામ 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 ધૂન રામ રાધે શ્યામ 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 રાધે શ્યામ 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 રાધે શ્યામ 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 રાધે શ્યામ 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 રામ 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 ધૂન રામ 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 ધૂન રામ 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 ધૂન રામ ધૂન ધૂની ધૂની ધનાવત ધન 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 ધમ ગૌરાવન કર ઘર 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 ઘન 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 ધૂન ધૂનાવત દાન નાગત રામ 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 ધૂન રામ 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 ધૂન રામ ધૂન રામ ધૂન રામ ધૂની ધૂનાવત ધન ધન લાવત ધૂની ધૂનાવત ધન ધન લાવત નન કી ધોરત ધન કી રહાવત રામ ધૂનાવત ધન ધૂનાવત રામ ધૂનાવત ધૂની ધૂનાવત ધૂન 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 ધૂનાવત ધૂન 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 રામ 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 સિયા રામ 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 ધૂન રામ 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 યે રામ કી ધૂન જો લાગી હૈ યે હમારે हमारी मर्यादा जो है जन्म और मरण की उसको हम रिवर्स कर रहे हैं अमर बनने जा रहे हैं राम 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 धून राम धून राम धून राम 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 धून राम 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 धून राम धून राम धून राम धून धून राम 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 आदि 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 बोल आदि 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 बोल आदि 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 अनादि आदि आदि तोड़ आदि अनादि आदि अनादि अनादि संस्कार तोड़ आदि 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 बोल आदि अनादि आदि अनादि सबको तू जय बोल आदि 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 सारे बोल नाम सुमर ले जाप जपन ले आदि आदि बोल आदि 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 बोल अजीत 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 खोल अजीत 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 खोल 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 ले आदि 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 बोल आदि अनादि आदि अनादि सबको तू है तोड़
આની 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 બોલ આની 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 બોલ અસંભવ કો સંભવ કર દે સંભવ સંભવ બોલ સંભવ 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 બોલ સંભવ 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 બોલ असंभव को संभव कर दे संभव संभव बोल संभव संभव बोल संभव संभव बोल संभव को तू बोल संभव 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 बोल संभव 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 बोल संभव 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 बोलता असंभव को तोड़ संभव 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 बोलता असंभव को तोड़ असंभव को तोड़ संभव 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 बोल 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 संभव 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 बोल संभव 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 अजीता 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 आदि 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 बोल आदि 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 सुमति दे सुमति पे चलना प्रभु जी मुझको है ये दे सुमति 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 दे अभिनंदन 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 बोल नंदन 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 अभिनंदन बोल नंदन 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 बोल अभिनंदन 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 अभि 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 नंदन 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 अभिनंदन नंदन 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 अभिनंदन नंदन अभिनंदन नंदन अभिनंदन नंदन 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 अभिनंदन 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 बोल अभिनंदन बोल अभिनंदन बोल જીવનમાં જેટલા રહસ્યો જોઈને આ 24 તીર્થંકરની અંદર મળી જશે. હા, આ નામ સ્વરૂપ નથી, આ મંત્ર સ્વરૂપ છે, માર્ગ સ્વરૂપ છે. આ 24 તીર્થંકર નામ નથી, મંત્ર છે. જે પ્રાપ્ત કરવું હોય એનું નામ બોલો અને ન મળે તો કહો. હા, આ છે કીર્તનનો પ્રભાવ. લોગસ ઉજ્જો ગરે ધમ્મતી થઈ રે જીણે અરિહંતે કિત્ત ઈસમ. શું કે છે? અરિહંતે કિત્ત ઈસમ, કે જેને આ કીર્તન કરતા આવડી ગયું આ રીતે નામ સ્વરૂપે, એનું કલ્યાણ થઈ ગયું. અને આવું કીર્તન જેને આવડી જાય, જો એસા કીર્તન કરતા હૈ
अपने जीवन में। अरे इतना रहस्य तो दे दिया और हम कैसे बोलते हैं लोग क्या बोला कि क्या हाल बना दिया। इतना रहस्यमय स्तोत्र मंत्र प्रभु जी ने हमको हमारी झोली में भर दिया है और हम ऐसे ही घूम रहे झूल रहे हैं। हमणा जे नाम बोलिया आवी रीते कोई दिवस जीवन में बोलिया छे भाई? हाँ, दुनिया में गोतवा निकला हवे हाउ टू मेक इम्पोसिबल पॉसिबल। अरे संभव संभव बोल ने, अठवाडिया में आवड़ी जैसे बधु थई जैसे। हूँ ज्या ज्या त्या पाछो गीत गाय जीतवा निकळ्यो छूं પણ ક્ષણમાં હારી જાવ છું। હવે તું ક્યારે જીતવાનો? એના કરતા આ ગીત ગા અજીત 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 બોલ અજીત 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 બોલ જીતવાનો જીતવાનો ખેલ તું હૃદયમાં ખોલ જીતવાનો જીતવાનો હૃદયમાં તું આ ખેલ બોલ અજીત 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 બોલ અજીત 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 બોલ તમારી પાસે 24 કલાક હોય ને જે દિવસે એ દિવસે આવજો મારી પાસે આપણે 24 કલાક આ 24 તીર્થંકરની માત્ર ધૂન કરશું એક એક ધૂન એક એક તીર્થંકર પરમાત્માનું આ રીતે કીર્તન એક એક કલાક કરશું અને પછી જો પરિણામ ન મળે તો એ તીર્થંકર ન કહેવાય। હા આટલું રહસ્ય મળેલું છે પણ આપણે ક્યાં એનું વિજ્ઞાન ઉસકા વિજ્ઞાન જીસ પ્રકાર હે ઉસ પ્રકાર હમ જીવન મે કા ઉતારતે ઇતના બડા લોગસ જિસકા હમે ગર્વ હે નૌકાર મંત્ર કે બાદ સર્વોત્તમ સ્તોત્ર જો હોતા હે વો ક્યા હે લોગસ। હા બોલતે હમારે જિન માર્ગ મે જિન શાસ્ત્ર મે दूसरे नंबर पे जो स्तोत्र आता है वो लोगस है बोलते हैं। अरे जीवन में उतारना खाली बोलने से क्या होता है? हैं? और जब करने की बात परिणाम दिखाने की बात आती है तो फ्यूज उड़ जाता है क्योंकि ये जैन लोग का ठेका किसको मिला है? बनिए को। वो कुछ भी बेच सकता है तो अपने आप को भी बेच डालेगा पैसा मिलेगा तो। हाँ ये क्षत्रिय का धर्म है वीर का मार्ग है वीर का वीर बनने का मार्ग है बंगड़ी पहन के काम नहीं होता है। जीत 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 अजीत जीत अजीत जीत अजीत जीत अजीत बोल जीत अजीत जीत अजीत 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 बोल જીતવું હોય એને જીતવું હોય ને અજીત અજીત બોલ જીતવું હોય એને જીતવું હોય એને અજીત અજીત બોલ જીતીને રહીશું જીતીને રહીશ અજીત અજીત બોલ જીતીને રહીશું જીતીને રહીશ અજીત અજીત બોલ ઇસકો વીર બોલતે વો એસે નહીં બોલેગા જોઈસ હવે હું કાલે જોઈસ પરમ દિવસ જોઈસ જોઈસ ટાઈમ મળશે ત્યારે પ્રભુજી તમને હું જોવા આવીશ હમ બનીએ કૈસે તો યહી ચલન હૈ ક્યા જો આ આખી ભગવાનને જે ધારા બતાવી છે ને મસ્ત
શ્રવણ શ્રવણ કરવું તો પરિણમન શ્રવણ, અને પરિણમન કરવા માટે પછી દવાઓ આપી કે પેલી દવા શું, તો કે કીર્તન કર, બસ મસ્તીમાં રહે, તું કંઈ પણ કામ કર તું મસ્તીમાં રહે, અને મારું નામ બોલ ને, ડરે જ શેના માટે આટલો બધો, હે આમ થયું તો હું ભડકો, ઓમ થયું તો ઓમ ભડકો, એ ભડક નહીં, તારી પાસે આટલા બધા મંત્રો છે, એક નહીં હે, 24 તીર્થંકર તારી સાથે છે, હે કૃષ્ણને ભજવા માટે બિચારો એક જ કૃષ્ણ કેટલાને પહોંચે, હા ના પણ પહોંચી જાય બધે, અનંત સ્વરૂપ છે, પુરુષોત્તમ છે, આપણે તો પહેલેથી જ છે, હે 24 તીર્થંકર, અરે એટલે અહીંયા ભગવાન કેટલા બધા છે, મને એ બતાવો કેટલા જણે ભગવાન સાથે વાત કરી, આપણી બધી વાતો કરીએ છીએ, હે કેટલા જણ મળ્યા અહીંયા આટલા, આમાં ભગવાન પૂછીશ હો પછી ભગવાનને મળ્યા કે નહીં, આ મારી સાથે વાત કરે છે, હું પૂછી શકું કે ભાઈ એમાંથી કોણ આ સાચું બોલે છે કે નહીં, હે મળ્યા કેટલા જણ મળ્યા, કિતને લોગ મિલે ભગવાન કો, હા એ જબ આપ દિલ સે મિલોગે ના, આપકા જો કુછ ભી હોગા પરિણામ મિલકે રહેગા, પરિણામ હમકો મિલા ભગવાન કે હાથ મેં નહીં, હમારે હાથ મેં હૈ, ભગવાન તો પરમ કૃપાળુ હૈ, કૃપા દે રહે હૈ અનલિમિટેડ, હમકો કૃપા લેને નહીં આતી હૈ, યે હમ સીખ ક્યા રહે હૈ, લેને કા સીખ રહે હૈ, કૃપા કૈસે સ્વીકારના વો હમ સીખ રહે હૈ, સીખ રહે કે નહીં આપ, હા કા હા હા કરતે, ભગવાન કો તો મિલે નહીં, હા હા કરતે હો, મેં તો યે ચાહતા હું કે યે ઇતને પ્યારે સે ભગવાન હૈ, હા સબ જાય સબ એક એક જન કે ઘર મેં લે જાઓગે ક્યા, હા અભી અવાજ હી નહીં આયેગી, યહી તો હૈ બનિયા, ઇસી કો બનિયા બોલતે હૈ, સોચેગા દેખેંગે કલ દેખેંગે પરસો દેખેંગે, બોલેગા અભી 1 કરોડ દેતા હું, નહીં અભી દો અભી દો, તો અભી તો વો કલ પરસો નહીં આયેગા, ઇસી કો બનિયા બોલતે હૈ, હા તો એસા કીર્તન સ્મરણ, કોઈ અચ્છી ઘટના હોતી હૈ, અભી જૈસી યે ઘટના હો રહી હૈ આપકે જીવન મેં, અભી જો પરિણામન હો રહે હૈ, જો ભાવયુક્ત બન રહે હૈ આપ, બન રહે કે નહીં ભાઈ, હા હા યે ભાવ કો અગર કેરી ફોરવર્ડ કરના હૈ ના, તો રોજ સુબહ બેઠ કે યે દ્રશ્ય કો દેખના, વહી ભગવાન યહી સબ વાતાવરણ, આપ કર સકતે એસા, હા યે દ્રશ્ય ઓર નહીં હૈ તો ઇસકા વિડિયો ક્લિપ, નહીં તો ઓ ફ્રેમ ફોટો ફ્રેમ લેકે જાઓ, વહાં લગા દેના આપ જહાં, ઓર જબ જૈસે વો દ્રશ્ય કો દેખેંગે ને, વો દ્રશ્ય શરૂ હો જાયેગા, વો આનંદ જો યહાં મિલ રહા હૈ ના, વો રોજ આ સકતા હૈ આપકો, હા ઇસી કો સુમિરન કહેતે, સ્મૃતિ સુમિરન, એસા નામ સુમિરન જો કરતા હૈ, સ્તોત્ર સુમિરન, અને જિન પરંપરા કે અંદર હમારે આચાર્ય ભગવંતોને નવ સ્મરણ યુક્ત નામ મંત્રયુક્ત સ્મરણ બનાએ હુએ, નવ સ્મરણ સ્પેશિયલ સ્ત્રોત્ર બોલતે હૈ ઉસે, શ્વેતાંબર કે આચાર્ય वो परंपरा के अंदर ये आते हैं, बहुत उपयुक्त है, और जब जब ये स्मरण करते हैं तब तक हमारे जीवन में एटलीस्ट टेम्पररी रिलीफ मिलती है, लेकिन हमें टेम्पररी रिलीफ नहीं चाहिए, हमें स्मरण से आगे बढ़ना है, ભગવાન કે તરફ ક્યા કરના હૈ, સ્મરણ કે બાદ અહોભાવ, અહોભાવ, અહોભાવ કિસે પ્રગટ કરતે હૈ, હમ વંદન કરતે હુએ,
किसी के तरफ हमको अहोभाव है तो हम क्या करेंगे? वंदन करेंगे। तो ये वंदन वंदन भाव ये चौथा स्टेप है। वंदन के बाद अहोभाव प्रकट हुआ, उसके बाद नेक्स्ट क्या होता है? अर्चना। भगवान के साथ नजीक जाना, भगवान को विधविध रूप में सजाना। यानी जब हम इस प्रतिमा के साथ जो भी करते हैं उससे क्या होता है, वो भगवत तत्व वैष्णव परंपरा के अंदर श्रीमद् भागवत का पठन होता है, सप्ताह बैठती है। तो उसका भाव क्या है? उसका भाव यही है कि उस भगवत तत्व के समीप जाना। उसके लिए सप्ताह ही चल सप्ताह उसमें ऐसे नहीं चलेगा कि भाई एक दिन में हो जाएगा क्या, ये एक दिन में नहीं होता है। सप्ताह यानी पूरा 1 वीक। हाँ, वो साइकिल होती है। आप कहेंगे कि मैं जीवन भर का एक ही दिन में खा लूं तो चलेगा क्या? 60 साल का जितने सांस लेना है मैं अभी ले लूं तो ऐसा हो सकता है क्या? ऐसा हो सकता है नहीं। हम मांगते हैं ऐसा। हाँ, बनिया बोलता है ये भव नहीं, आने वाले 20 भव का दे दो। हाँ, है कि नहीं? बोलो, सच्ची बोलो। यही है हाल हमारे। तो वास्तविकता पे हम टच नहीं करते हैं। वास्तविकता, प्रभु कहते हैं वास्तविकता में आओ, अहोभाव प्रकट करो। अहोभाव प्रकट करने के बाद नजीक जाओ, समीप जाओ, अर्चन। भगवान को कैसे भाए, भगवान कैसे खुश रहे, इसी प्रकार हमारी जीन परंपरा के अंदर वयावच बोलते हैं। वयावच सदगुरु के प्रति वयावच। वयावच यानी क्या? उनको खुश रखना, ऐसा मस्का पालिश करके नहीं, अनुकूल बनना। और उसमें अनुकूल क्यों बनना है भाई? क्यों बनना है? क्योंकि मुझे उनसे कुछ पाना है। भगवान जब विचरण करते थे, महावीर भगवान की बात करता हूं, उनके कितने गणधर थे? 11 गणधर थे। तो वो क्या करते थे? अर्चना करते थे। अर्चना यानी साहेब कहीं आपू कहीं जो है। अब आ साहेब ने इंद्रो पण कहीं ना आपी सके ने, आ साहेब ने खबर छे। लेकिन ये क्या है? बहाना है। क्या क्या है? बहाना है नजीक में रहने का, तो ही आप नजीक रह सकते हो। नहीं तो बोलेगा भाई डोंट डिस्टर्ब मी। हाँ, बिकॉज ऐसी हस्ती के पास समय नहीं होता है दुनिया के लिए, वो अपनी मस्ती में मस्त रहते हैं। तो ये प्रभु तत्व और सदगुरु तत्व ऐसा है कि जिसके नजीक जाना, तो और नजीक जाने का माध्यम क्या है? अर्चना। और अर्चना के बाद पाद सेवनम, बस चरण में बैठ जाओ, खींचना मत हो भाई। पाद सेवनम में खींचने की बात नहीं है। हाँ, बोलता है सेवा ही है ना, क्या हमको खींचना आता है, हमने खींच लिया, उसमें क्या है? चरण में बैठ के और नजीक जाना है, उनके जीवन को निहारना है, हमारे जीवन में वो उनके पॉइंट्स है वो लाना है 1 by 1। जैसे हम नजीक जाएंगे तो उनकी दृष्टि भी हमारे ऊपर पड़ेगी। ये एक बात ध्यान रखना, ये अर्चनम तब ठीक है, ये 5 तक तब ठीक है। अभी आगे जाना है ना, पाद सेवनम से जितना आगे है ना वो खतरा है, ये समझ लेना। समझ में आया? नहीं आया? हमारे सेवकों को समझ में आ गया? हाँ, खतरा है। अभी क्या है, जितने आप नजीक जाओ उतनी झपाट पड़ेगी। हाँ, और आपको चुप रहना है, झापट पड़े चुप रहने का। यस सर, और 2-4 दे दो।
हाँ? पाद सेवनम याने मतलब ये होता है कि हे प्रभु आप फरमाओ बस हम वो करने के लिए तैयार है। अब हम ये नहीं कहेंगे ये क्यों करना है, ये ऐसा क्यों बोल रहे हैं, वो नहीं आता है उसमें। ये इसी का नाम है पाद सेवनम। ये कर सकते हो क्या, बोलो? ये शॉर्टकट है, नहीं तो लॉन्ग कट क्या है, और 5-10 करोड़ साल बढ़ जाएंगे। मुक्ति से 5-10 करोड़ साल और बढ़ जाएंगे। बोलो, बढ़ाना है, शॉर्ट करना है, तो ये कंपलसरी है क्या? पाद सेवनम। पाद सेवनम यानी ये ऐसी सेवा जो करते हैं ना, ऐसी सेवा में जुड़ जाना और थप्पड़ खाने के लिए तैयार हो जाना। क्या मतलब, उसका मतलब समझ में आ रहा है कि हमारे अंदर इनकम्प्लीटनेस है। जैसे हम शुद्ध तत्व के नजीक जाएंगे ना तो मार पड़ेगी, ये समझ लेना। अशुद्धि निकालनी है ना, वो रिस्क ले रहे हैं हमको शुद्ध करने में, ये समझ लेना। हाँ, पाद सेवनम। पाद सेवनम यानी जो भी हे प्रभु आपकी आज्ञा है हम चलने के लिए तैयार है। और इससे और कठिन दासत्व। पाद सेवनम में अभी भी 2-4 प्रश्न पूछ सकते हैं, साहेब आ किधु तमे, पण आमा काई तो काई करो ने भाई, काई रस्तो तो बताओ, गिव मी सम स्पेस, ऐसा बोल सकते हैं। और दासत्व में मौन, संपूर्ण मौन, जैसे जबान है ही नहीं। यस सर, खाली एक ही यस सर, नो सर आ ही नहीं सकता है। यस सर, यस सर, ये हनुमान जी ने किया। सुबह मैंने बताया ना, आज हनुमान को इसलिए लोग याद करते हैं, जिसने अपना संपूर्ण अहंकार खत्म कर दिया। किसे, किससे, किस प्रयोग से? दासत्व से। कभी ये नहीं कहा, राम जी आप मेरे बारे में तो सोचो, आप बार बार मुझे यहां भेज रहे हो, वहां भेज रहे हो, इधर जा उधर जा, ये करके आ वो करके आ, ऐसा कर वैसा कर, मेरी हालत तो देखो, मैंने क्या, आप पूछते भी नहीं हो भाई कैसे रहा, क्या हुआ, तुझे क्या हुआ, आप पूछा कभी? अगर हम लोग कोई काम दे दे, हमारा सेठ मालिक या कोई भी जो है या जिसकी हम सेवा करें, तो एक दिन तो दिल में आ जाएगा इनको अपनी पड़ी है, वो उसको अपने के सिवा उसको कुछ दिखता ही नहीं है, उसका काम होना चाहिए हमारा जो भी हो जाए, ऐसे भाव आए कि नहीं? हाँ, बस गए काम से। हाँ, ये अटक गए वहां पर, अटक गए, उसकी पिन अटक गई वहां पर। यानी ये जो स्टेप्स अभी जो आ रहे हैं ये है आसान। देखो, चुप रहना आसान है कि बोलना आसान है? बोल तो बोलो बोल के बिगाड़ो और फिर लंबा टाइम और बढ़ गया। जैसे बोला ना तो टाइम बढ़ गया, ये समझ लो। सामने वाला का नुकसान नहीं है उसमें, नुकसान किसका है? मेरा है, बस बात खत्म। एक एग्जांपल दूं, आपका बच्चा है, सुन नहीं रहा है आपका, ठीक है, आप जो उसको बता रहे हैं कि भाई ऐसा कर वैसा कर, आप अपने तजुर्बे से बता रहे हैं, आपके सद्भाव से बता रहे हैं, उसका कल्याण हो उसे लिए बता रहे हैं, वो नहीं सुनेगा तो परिणाम क्या होगा भाई? जो उसको जिस स्टेज पे पहुंचना है उसमें टाइम बढ़ गया कि नहीं? सिंपल है, टाइम वेस्ट किसका हो रहा है? ये शॉर्टकट का मार्ग ये बताया भक्ति योग में कि भाई टाइम बहुत कम है, अगर टाइम कम है तो ये शॉर्टकट में बता रहा हूं, तेरी अपने आप प्रगति करते जा तू एक एक स्टेप में, ये एक एक स्टेप हायर है टुवर्ड्स डिविनिटी, और लास्ट स्टेज में तो ऐसा आएगा मैं और भगवान, भगवान और मैं, खत्म, जो दूरी थी खत्म हो गई,
मैं वो ही भगवान और वो मैं ही भगवान। हाँ, दासत्व के बाद क्या होता है? आठवां स्टेज। अभी मैं आपको एक प्रश्न पूछूंगा, शायद आप जवाब दे पाए ना पाए पता नहीं। गणधर गौतम बराबर है, और हनुमान और राम का जो संबंध है, इसके अंदर गौतम गणधर दास थे के मित्र थे? भगवान महावीर के दास थे के मित्र थे? वैसे ही हनुमान राम के दास थे के मित्र थे? दास वाले गीत ने ये बीच वाले बोध होंगे इसमें। अच्छा, मित्र वाले कितने? हाँ देखो, हमारे सब सेवक हायर लेवल पे। देखो मैं आपको एक दाखला देता हूं, सेठ और नौकर का। जब वो नौकरी ज्वाइन करता है तब नौकर है कि नहीं? उसी को नौकरी कहते हैं ना। जैसे जैसे उसकी कैपेसिटी बढ़ते जाती है, वैसे वैसे सेठ उसको जवाबदारी ज्यादा ज्यादा देते जाते हैं। एक स्टेज ऐसा आता है कि सेठ को बोलना नहीं पड़ता है, सेठ के दिल में जो चलता है वो उसको नौकर को पता चल जाता है, वो इनके बताए बिगर काम करना शुरू कर देते हैं। ये दस वो सोचते हैं सेठ के, मैं 10 दिन के बाद उसको ये बताऊंगा वो क्या बोलेंगे, वो पहले दिन से उसकी शुरुआत हो जाती है। ये स्टेज है कौन सा? दासत्व का। दास की ये कैपेसिटी होती है कि जो उनके मालिक है, सदगुरु है, जो जिसकी निशरा में कर रहे हैं, दासत्व इसे कहते हैं। दासत्व यानी ये नहीं चुप बैठ के जो भी है सहन कर दे जाओ, तुम मारते जाओ मैं लेते जाऊं, ये नहीं है रिलेशनशिप। ये शब्द है ना, भ्रामक शब्द है। दासत्व का मतलब एक बहुत इंटरनल लेवल का बहुत प्रखर स्टेज है, जिसके अंदर इतनी समीप्यता आ जाती है कि मेरे मालिक को क्या चाहिए वो मालिक के बताए बगैर समझ में आ जाता है। मालिक के मन के अंदर क्या भाव है बताए बगैर समझ में आ जाता है और उसका इंप्लीमेंटेशन शुरू हो जाता है। पाद सेवनम तक मालिक बताता है, सदगुरु बताते हैं। दासत्व में ये नहीं रहता है। तो ये पूरा मैं जो बता रहा हूं, हनुमान एक स्टेज में दास थे, एक स्टेज में दास थे। राम पहले पाद सेवनम किया हनुमान जी ने, हाँ? वैसे गणधर गौतम, ये सेम आइडेंटिकल है स्टोरी, बात आइडेंटिकल है, हाँ? और फिर क्या हुआ? पहले चरण में बैठे, फिर चरण में बैठते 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 पता चल गया कि अभी ये इनको क्या चाहिए, वो इनको क्या चाहिए वो बोले उसके पहले तो हाजिर। अरे आपको कैसे पता चला? आपकी कृपा है। अरे मैंने तो कुछ बोला ही नहीं, कृपा कृपा क्या कर रहे हैं? नहीं, पता चल जाता है। बस ये स्टेज आ गया ना, वैसे ही सेठ और नौकर, सेठ को बोलना ना पड़े और वो नौकर नहीं रहता है, वो इसको दास कहते हैं। नौकर तो बहुत हल्का शब्द है, नौकर नहीं रहता है। नौकर उसको कहते हैं जिसको 10 बार बोले तब एक बार हो, उसको नौकर बोलते हैं, हाँ। और दास किसे कहते हैं? एक बार भी बोलना न पड़े और काम हो जाए उसको दास कहते हैं। बोलो, अभी नौकर बनना है दास बनना है? दास। अभी एक स्टेप और आगे, साख्य मित्र भाव। जब नौकर दास का रोल निभाना शुरू करता है तब सेठ के अंदर अहोभाव प्रकट होता है, होता है कि नहीं?
आपके अंडर में कोई भी काम करता हो, आपको बोलना ना पड़े, वो सब कुछ वैसा ही करे जैसे आपका दिल चाहता हो। दिल चाहता है वैसा आपको आपके अंडर में काम करने वाले मिल जाएं, तो वो रिलेशनशिप क्या होती है? शुरुआत में दासत्व होता है, यानी कि आपके बताए बगैर काम हो रहा है, और जैसे जैसे समय जाएगा कुछ समय में वो आपका मित्र बन जाएगा। ही इज इक्वल नाउ, इट इज नो मोर दास एन, ये नहीं रहता है, मित्र भाव हो जाता है, इक्वल इक्वल पैरिटी। क्योंकि जब मौन से काम हो रहा है तब वो मित्र बन गया। वैसे ही हनुमान जी के केस में क्या हो गया था, ये पाद सेवनम करते करते दास बन गए, और दासत्व करते करते मित्र बन गए। अब थोड़ी दूरी है बाकी, बस हनुमान जी ये राम बनने के लिए, ये राम बनने का प्रोसेस है, ये राम बनने का प्रोसेस। राम ये किसी का नाम नहीं बोल रहा हूं मैं, ये अवस्था है, अवस्था जो मृत्यु की सीमा से पर हो गया है उसी का नाम है राम। जिसने मरा को जीता है वही है राम। ये अवस्था के पे पहुंचने की बात कर रहा हूं, और इसी का ये स्टेज है, समझ में आ रहा है ना? यही बात गौतम गणधर और अरिहंत परमात्मा महावीर के बीच में थी। गौतम जैसे गणधर, इनका लास्ट इंसिडेंस, लाइफ का लास्ट इंसिडेंस आपको पता है क्या था? क्या था? हाँ, नहीं नहीं नहीं, भगवान ने देव शर्मा ने प्रतिबोध करवा गौतम स्वामी ने मोकली दीदा, इमने बहु राग हतो एटले। देखा भगवान ने क्या किया, मेरे मित्र को दुख ना हो जाए। अभी वो मित्र मित्र क्यों है? क्योंकि ये सोचता ही नहीं है कि भगवान मुझे ये क्यों वहां भेज रहे। वो क्या सोचता है? नहीं, भगवान ने बोला ना, बस मैं जाऊंगा। ये कौन कर सकता है? ये मित्र कर सकता है। एक रति भर 0.001% शंका न हो, इसी को मित्र कहते हैं, इसी को साक्ष्य भाव कहते हैं। और ये साक्ष्य भाव जिस दिन आ गया ना, तो भगवान बनना बहुत आसान है। हाँ, तो ये देव शर्मा को प्रतिबोध करने भगवान भेजते हैं। भगवान के ज्ञान के उपयोग में आ गया कि अभी मेरा अंतिम समय आ गया, तो ये बेचारा दुखी ना हो जाए, नंबर वन। नंबर टू, कि अगर मैं भेजूंगा तो थोड़ा दुख होगा, और वैसा होगा कि उसका भी हाँ, भगवान का जाना और गौतम स्वामी का केवल ज्ञान, कितना भेद था, कितना फर्क था। हाँ, ये मित्र भाव ही दोनों के बीच में अड़ंगा था। गौतम स्वामी की बात में आप जब इतिहास पढ़ोगे तो पता चलेगा, वो कोई कोई प्रश्न पूछेगा ना, इतने बड़े गौतम गणधर, महावीर भगवान के प्रथम शिष्य, कोई प्रश्न पूछेगा, मैं मेरे महावीर को पूछ के आता हूं। अपने को कोई पूछे तो इधर आना, उधर क्या जाता है, मैं इधर बताता हूं। बराबर। अब समझ में आया कि हम क्यों भगवान नहीं बनते हैं? ये बस ये बहुत गहरा विज्ञान है, सूक्ष्म विज्ञान है।
और उसके बाद है आत्मनिवेदनम, दोनों के आत्मा एक हो जाते हैं। सेठ सेठ नहीं रहता है, नौकर नौकर नहीं रहता है, दोनों सेठ हो जाते हैं। आत्मनिवेदनम यानी सेठ है नौकर, देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन दैट, मेरे और भगवान के बीच में कोई नहीं, मैं ही भगवान हूं, भगवान ही मैं हूं, राम ही हनुमान है, हनुमान ही राम है। वो गौतम गणधर नहीं रहते, वो केवली हो जाते हैं, यानी केवली केवली को केवली बनाता है। समझ में आया? अरिहंत परमात्मा महावीर केवली गौतम गणधर को केवली बनाते हैं, केवली केवली को केवली बनाते हैं। कैसे? आत्मनिवेदनम। हमारे जैसे रोएंगे ना, कोई चले गया रोएंगे तो केवल ज्ञान होगा क्या? रोने से भी केवल ज्ञान होता है, किसको किसको हुआ था? और मारो देवा माता, उन्होंने तो दीक्षा भी नहीं ली थी, क्या अद्भुत घटना है, रोते रोते केवल ज्ञान दिमाग में बैठे। ये फेकू चंद है, किसी ने भी लिखा है ना, सब लोग मानते हैं, ये मैं नहीं मानता हूं, ये बुद्धि का दोष है। अरे भैया, ये शुद्धता, अंदर की जो शुद्ध निर्माल्यता है ना, ये आत्मनिवेदनम का स्टेज है। ये जो मैं बता रहा हूं ना, ये रोना नहीं है, ये आत्मनिवेदनम है, ये मित्र भाव का अगला स्टेज है। जिस दिन हमारे अंदर ये आ जाएगा ना, हम भगवान बन जाएंगे अवश्य। लास्ट स्टेज, मैं और भगवान, जो बीच में जो भेद था अभेद हो गया। ये जो मैं भक्ति योग के द्वारा अभेद योग की बात कर रहा हूं, बहुत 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 बड़ी बात है ये। हम सातवें दिन को अभेद योग की प्रक्रिया भी करेंगे, करनी है कि नहीं? हाँ, अभेद योग। ये मेरे और भगवान के बीच में जितना जितनी स्पेस है, जगह है, माइलों दूर है अभी फिलहाल हम, हाँ, ये नजीकता समीप्य नजीक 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 लाता है। हम नजीक नजीक कहाँ से शुरू हुआ? श्रवण से शुरू हुआ, कीर्तन आया और नजीक, स्मरण आया और नजीक, अहोभाव आया, वंदन आया और नजीक, अर्चना आया और नजीक, पाद सेवनम से एक्चुअल प्रोसेस शुरू होता है। पाद सेवनम यानी सेवा में हाजिर हो जाना, यस, दैट इज द स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ एक्चुअल साधना, भगवान बनने की साधना। अगर हमें भगवान बनना है तो सेवक बनना आवश्यक है, अगर नहीं बनते हैं तो कुछ नहीं होने वाला है। और ये मानव अवतार, मानव जन्म मात्र ये कार्य करने के लिए है, और कुछ कार्य करने के लिए नहीं है। अगर हम और कुछ भी करते हैं तो कोई बेकार है, वो तो इतने करोड़ों साल से करते जा रहे हैं। और ये पाने के लिए भगवान कहते हैं, भाई जगाने के लिए एक अवसर रख दो, महोत्सव रख दो, हाँ, तो ये महोत्सव आ गया, तो इसमें आपको ये समझने का अवकाश मिलता है कि नहीं? इसी माध्यम से आप सब लोग आए हैं, भक्ति भाव से। अब कितना भाव और भक्ति बढ़ती हो तो अपने रिजल्ट जीवन से पता चलेगा। अभी तो अच्छा लगता है, बाहर जाने के बाद क्या हाल हो गया फिर देखना है, घर जाने के बाद, पहले बाहर और फिर घर। तो इसका सबसे आसान तरीका क्या है? सेवा में जुड़ना, बार बार कनेक्शन में रहेंगे। सेवा के माध्यम से हम नजीक नजीक जाते हैं प्रभु तत्व के नजीक नजीक, क्योंकि दिन भर हम अपना एक जीवन भी जी रहे हैं, दो पैरेलल चीज चल रही है, व्यवहारिक हमारा जीवन भी चल रहा है, नौकरी धंधा ये वो जो भी है, व्यवहार, घर चलाना, व्यवहार चलाना, ये चलना, सब कुछ है, और साथ में सेवा भाव। जो व्यवहार है वो भी सेवा भाव से, और ये जो है वो भी सेवा भाव से, ये दोनों जब साथ में चलेंगे तभी हमारे अंदर ये भक्ति योग सफल होगा।
ये साइंटिफिक प्रोसेस माधवाचार्य ने 9 स्टेप्स ऑफ भक्ति योग नवधा भक्ति उसे कहते हैं, शास्त्रीय भाषा में उसे नवधा भक्ति कहते हैं। नवधा यानी 9 स्टेप्स भक्ति योग। जब मैंने ये वेद शास्त्रों का अध्ययन किया और उसके बाद में ये जब मेरे हाथ में लगा, मैंने कहा ये बहुत बढ़िया चीज है, ये एक क्लियर कट रास्ता बताता है जिसको ये आगे बढ़ना है। कोई भी फील्ड में, एनी फील्ड यू कैन अप्लाई दिस एनी फील्ड। आप धंधा करते हो उसमें लगाओ, आप नौकरी करते हो उसमें लगाओ, आप घर चलाते हो उसमें लगाओ, आप किसी से व्यवहार करते हो उसमें लगाओ, आप आंतरिक फील्ड में अध्यात्म मार्ग है उसमें लगाओ, जो भी फील्ड है उसमें लगाओ, ये ऐसा विज्ञान है। ये विज्ञान है सक्सेस एंड हैप्पीनेस का, दोनों का समागम है, कॉम्बिनेशन ऑफ सक्सेस एंड हैप्पीनेस, अंतर का सेटिस्फेक्शन एंड बाहर का परिणमन, दोनों मिलता है, व्यवहार और आंतरिक दोनों सफलता मिलती है ये भक्ति योग के अंदर। जिन मार्ग के अंदर यही बात एक अलग स्वरूप से बताया है, जैसे इसके अंदर 9 स्टेप हैं, वहां पर 4 स्टेप हैं। जिन मार्ग के अंदर 4 स्टेप्स बताए हैं, यहां 1-4 श्रवण कीर्तन स्मरण और वंदन, ये चारों एक ही स्टेप में आ जाता है जिन मार्ग के अंदर। और जिन मार्ग के अंदर, जिन परमात्मा ने जो रास्ता बताया है इसके अंदर, उन्होंने जगत को एक मंत्र स्वरूप मंत्र दिया जिसका नाम है नौकार मंत्र। और नौकार मंत्र का जो पहला शब्द है, प्रथम शब्द कौन सा है? पहला शब्द कितने अक्षर का है? 2। ये पूरा 9 का 9 स्टेप उसके अंदर आ गए। क्या? पूरे 9 के 9 स्टेप आ गए, उसका पूरा रहस्य उसके अंदर आ गया। नमो, तुझे जीवन में जीतना है तो एक ही काम सीख ले तू, नमो। तुझे भगवान बनना है तो नमो, तुझे बिजनेसमैन बनना है तो नमो, तुझे MNC का डायरेक्टर बनना है तो नमो, तुझे घर का लीडर बनना है, परिवार का लीडर बनना है तो नमो, समाज का लीडर बनना है तो नमो। क्या करता है नमन में? ऐसा लगता है मैं झुक रहा हूं, नमन में दिख क्या रहा है? मैं झुक रहा हूं, हम झुक रहे हैं, क्या हो रहा है? हाँ? नमो में क्या है? झुकना है, क्या है? हाँ? नमो में क्या है? झुकना है कि झुकाना है? झुकना भी है और झुकाना भी है। वाह, आप झुकाने के लिए नमो बोलते हैं। झुकाना नहीं होता है, जहां झुकाने का भाव हुआ गए काम से, जहां झुकाने का भाव आया वहां गए काम से। जिस क्षण झुकाने का एक तिनखा मात्र पर विचार आ गया तो गए काम से।
पूरा भक्ति योग गया काम से, जीरो कसायो को चुका है, जाने वो आपको बहुत परेशान कर रहे हैं, है? यही तो मैं भगवान बोल रहे हैं, कसायों को झुकाओ, जैसे कसायों का नाम लिया ऐसे बोले घर वाले को झुकाओ पहले। जो कसाई को झुकाने की बात बोलता है इनडायरेक्टली बोलता है पहले घर वाले को झुकाओ, क्योंकि उसकी मनोवृत्ति बन चुकी है, वो नाम कसाई का लेता है लेकिन वो उसकी वृत्ति में है। हाँ, डायरेक्ट तो बोल नहीं सकता है बेचारे कसाई का, को तो कुछ बोलने वाले नहीं है। हाँ, ये वृत्ति में है, किसी को झुकाना नहीं है, ये झुकाने वाली बात ही गलत है, बुद्धि की बात है, ये बुद्धि की बात है। भक्ति योग में बुद्धि का कोई स्थान ही नहीं है, देखा ना आपने, नाइन स्टेप, जितनी बुद्धि कम होती गई उतना प्रगति होते गया। दासत्व में पूरा बंद दरवाजा, मेरी बुद्धि वापरनी नहीं है, मौन हो गए, टोटल मौन, तभी तो हम मित्र बन सकते हैं भगवान जैसी हैसियत का। हाँ, तब तक हम नहीं बन सकते हैं, ये समझ लेना। अनंत को मिलना है तो बुद्धि के दरवाजे बंद कर दो, या बुद्धि उसे सुप्रत कर दो, दो में से एक कार्य। सुप्रत करना बेटर होता है, क्योंकि फिर वही चलाए अपनी बुद्धि, हमको तो अपना ड्राइविंग करना आता नहीं है। तो नमो के अंदर चार स्टेप है। फर्स्ट स्टेप न म न, न म न, क्या किया फर्स्ट स्टेप में, न म न, बुद्धि के दरवाजे बंद, यानी बुद्धि, अगर मैं बुद्धि लगाऊंगा तो मैं कभी नमन नहीं कर पाऊंगा, ये सीधी बात है। अगर मैं अपने आप को होशियार समझूंगा, मैं किसी के सामने झुकूंगा क्या, बोलो, ठीक है, समझ में आ गया। तो न मन का मतलब क्या, बुद्धि के दरवाजे बंद, न मन, मन बुद्धि दोनों एक ही मित्र ही है, न म न, जैसे न म न हुआ यानी दूसरे के प्रति अहोभाव होना शुरू हो गया। हमें दूसरे के प्रति अहोभाव होने से रोकता कौन है, बुद्धि, तर्क, लॉजिक, तू ग्रेट है तो मैं भी ग्रेट हूं, हाँ, मैं क्यों झुकूं। आदिनाथ के भगवान के 100 बेटे थे, उसमें से 98 ने दीक्षा ग्रहण कर ली, बराबर है, फिर 2 बचे, भरत और बाहुबली, उन्होंने 12.5 साल जलसा किया फिर क्या हुआ, बड़ा भाई था बाहुबली, हाथ ऊपर किया, बोल किसको मारने के लिए, हाँ, बोला नहीं नहीं बस हो गया, अभी बल था उसका जबरदस्त, अगर पड़ जाती ना तो गया काम से, उसी के नाम, नाम था बाहुबली, वो जो उसके हाथ में आ गया वो उसकी हो गई कली, हाँ? हाँ, तो हाथ ऊपर कर लिया तो बाहुबली है भाई, बोला नहीं नहीं भाई को तो बख्शता हूं, लेकिन ऐसा विचार क्यों आया, चलो मैं भी हमारे भाई के साथ जुड़ जाए, क्योंकि वो बुद्धिमान थे, उन्होंने पहले से भगवान का शरण ले लिया, मेरे पिताजी का, पिताजी कम भगवान, शरण ले लिया, उनका मंगल हो गया, कल्याण, चलो मैं भी उस रास्ते पे जाता हूँ। फिर रुक गया, बोलते हैं अरे मेरे छोटे भाई है, अगर मैं वहां जाऊंगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा, हाँ,
मुझे क्या करना पड़ेगा? न म, ये मैं नहीं करूंगा, छोटे भाई को मैं ये नहीं कर सकता, मेरा छोटा भाई है, मैं उसको तो एक को तो बख्श दिया, अभी ये नहीं कर सकता, चलो अभी एक दूसरा रास्ता क्या, मैं यहीं मैं केवल ज्ञान प्राप्त कर लूंगा, खड़े खड़े हो गया खड़ा वहां पहाड़ के जैसे, है नमन नहीं करना है बस, बाकी सब कुछ करने के लिए तैयार है, हैं? उसके शरीर पे ये जंगल खड़ा हो गया पूरा, ये वो, लेकिन कैवल्य नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ भाई? न मन नहीं है, अटक गया। और हमारे जैसे बुद्धू को, वो तो बाहुबली थे भाई, बहनों ने आके एक शब्द कह दिया तो समझ गए हैं, और पैर उठाया और हो गया कैवल्य। खाली उसने इच्छा प्रकट की कि नहीं हम गलत हैं, मुझे न करना चाहिए, ऐसी भावना से सिर्फ पैर उठाया और केवल भगत हो गया। ठीक है, तो ये फर्स्ट स्टेप में हो गया। हमारे जैसे गधे को क्या करना पड़ेगा? चारों स्टेप जरूरी है, है कि नहीं? हम बुढ़थल हैं, जड़ है जड़। तो भगवान कहते हैं भक्ति योग ये नमो के अंदर, नमोकार मंत्र, नवकार मंत्र के अंदर पहला शब्द ही पूरा भक्ति योग है। नमो, तो नमो के अंदर चार स्टेप्स हैं। न मन पहला स्टेप, के पहले अहोभाव प्रकट करो, जिसके अंदर गुण है उसके प्रत्यय अहोभाव प्रकट करो। तो अहोभाव कैसे प्रकट होगा? तो उसका जवाब ये है, क्या है बोलो? शरण, कीर्तन, स्मरण और अहोभाव। आया कि नहीं? चार स्टेप में नमन आ गया कि नहीं? ये नमन का विस्तार विस्तरीकरण है। ये चार स्टेप में नमन बताया, नमन कैसे प्रकट होता है हमारे अंदर। आपको डॉक्टर के प्रति अहोभाव नहीं होगा तो डॉक्टर आपको, चाहे वर्ल्ड का बेस्ट डॉक्टर हो, आपको, आपके लिए वो बेकार है। क्यों? क्योंकि आपको उसके अंदर विश्वास नहीं है, न मन नहीं है, न मन नहीं है तो आपके लिए वो उपयुक्त नहीं है। जिस समय न मन आ गया और डॉक्टर नहीं गधा होगा ना, तो भी हम उससे, हमारा इलाज हो जाएगा, हाँ, क्योंकि वो हमारा इलाज नहीं करते, हम ही हमारा इलाज करते हैं। यस, विज्ञान ये कहता है। ये विज्ञान जिस समय आ जाएगा हमारे अंदर, न मन, ये चार विज्ञान भगवान ने बताए, तुझे मेरे जैसे वितराग बनना है, न मोह बनना है, न मोह याने वितराग, मोह रहित जिसको बनना है, इसके लिए ये नमो के चार स्टेप आवश्यक है। कौन से चार स्टेप? तो पहला न मन, यानी के जिसके पास से हमें कुछ भी प्राप्त करना है हमारी लाइफ में, तो क्या करना पड़ेगा? अहोभाव प्रकट करना पड़ेगा। अहोभाव कैसे प्रकट होगा? तुसी ग्रेट हो, क्या बोलना पड़ेगा? हैं? दिल से बोलना पड़ेगा, आप खरेखर अद्भुत छो, हैं? दिल से बोलेंगे तब जाके हमारे दोनों के बीच में सामंजस्य क्रिएट होगा, और फिर एक ट्यूनिंग क्रिएट होती है। जब तक ये ट्यूनिंग का ब्रिज नहीं होता है, तब तक उनका पावर हमारे अंदर ट्रांसफर नहीं होता है। उनका पावर हमारे अंदर ट्रांसफर कैसे होगा? कैसे होगा? किस स्टेप से होगा? नमन। अब यहां इतने परमात्मा है, हम ये बात सब सुन रहे हैं बुद्धि से, दिमाग से,
और हमारा एक रत्ती मात्र भी नमन भाव नहीं आएगा इस परमात्मा के प्रति, इनके हाजिरी में उनके दरबार में एक रत्ती भर भी अगर नमन भाव नहीं आया तो यहां बैठना पूरा बेकार है, बकवास है, वेस्ट ऑफ टाइम है। दुनिया का अच्छा में अच्छा डॉक्टर, अच्छे में अच्छी फीस दो आप, जितना बड़ा डॉक्टर है ना उसको बोलो तेरी फीस क्या है, तेरी औकात क्या है, बता चल मैं देता हूं, जाके ऐसा बोलो, दो झापट मार के बाहर निकाल देगा। हैं? बोल तू 1 करोड़, तू कितना 1 लाख लेता है ना, मैं 1 करोड़ देने के लिए, गेट आउट, डोंट, आई डोंट वॉन्ट टू सी, बोलेगा कि नहीं? बोलो, आप भी होंगे तो आप भी बोलेंगे, भले ना हो तो भी, तो जिसके पास है वो क्या बोलेगा, समझ में आ रहा है ना? तो कुछ भी प्राप्त करना है हमें इस जगत के अंदर, कुछ भी, तो भगवान ने बताया सबसे पहले अहोभाव प्रकट करो, उस व्यक्ति के प्रति, उस वस्तु के प्रति, उस परिस्थिति के प्रति अहोभाव जैसे प्रकट करेंगे, नमन भाव प्रकट करेंगे, उनके प्रति आदर सम्मान और सद्भाव प्रकट करेंगे, तो आपके अंदर उनके गुण ट्रांसफर होना शुरू हो जाएंगे। इसलिए हमारी जिन परंपरा के अंदर स्तुति स्तवना और वंदन, कल देखा ना प्रतिगमन में, स्तुति स्तवना और वंदन भाव होता है, क्यों होता है, इसी से उनका पावर हमारे अंदर ट्रांसफर होता है। ये एक विज्ञान है, किसी का भी पावर हमारे अंदर चाहिए तो ये नमन भाव से ही संभव है, वरना नहीं है। ये नमन हो गया, नेक्स्ट स्टेप, नमन के बाद डॉक्टर के पास गए, अभी हम एक डॉक्टर का ही दाखला लेते हैं, ठीक है, डॉक्टर के पास गए, अहोभाव है, अहोभाव है, नमन भाव है, साहब तमे तो बहु बहु सरस डॉक्टर छो, बहु नामचीन छो, सांभळ्यु छो तमारा विषय, आपके बारे में बहुत सुना है, आप अच्छे डॉक्टर भी हो, अच्छे इंसान भी हो और अच्छा इलाज भी करते हो, ट्रीटमेंट अच्छी देते हो, ये सब किस में आ गया, नमन भाव में। अब अंदर ये सब हो गया, अब डॉक्टर आपको बताएगा, चलो मैंने आपको तपास लिया, ये है वो है सब कुछ देख लिया, फिर वो प्रिस्क्रिप्शन बनाएगा कि आपको ये करना है, ऐसा करना है, वैसा करना है, वो करना है, ये करना है। हाँ साहब, वो आप लिस्ट पढ़ेंगे ना, देख के आपका हार्ट फेल हो जाएगा क्या, वो जितना लिखा है ना लिखेंगे, फिर आपको एक एक इलाज बताएंगे, ऐसा करना है, वैसा करना है, ये दवाई लेना है, ऐसी परेची पाड़ना है, ऐसा करना है, वो करना है, इतना सब करना पड़ेगा, तो गए काम से वापस, तो वो डॉक्टर हमारे काम का नहीं है, है क्या, नहीं है, तो उसको हमारे काम का लायक बनाना है तो क्या करना है, तो वो जो कहते हैं वैसा वैसे सुनना, यस सर आई विल डू इट, यस सर, यस सर, आ गया ना पाद सेवनम, आ गया कि नहीं, यस सर, यस सर, ये पाद सेवनम, यानी कि यहां जिन मार्ग के अंदर दूसरा स्टेज है शरण, क्या है शरण, शरण, रण में से मुक्त होने का मार्ग, क्या रण यानी समझ में आ रहा है, रणभूमि, आज हम कहां बैठे हैं, रणभूमि में है, रणभूमि में से रास्ता निकालना है का है, तो सबसे आसान रास्ता क्या है, शरण, किसका शरण, किसका शरण किसका शरण, जो मुक्त है उसका शरण, के नहीं, डॉक्टर जिसके पास रास्ता दिखाने की
कैपेसिटी है उसका शरण। अब डॉक्टर के पास गए, उसने कुछ बताया तो आपने कहा यस सर आप जो बता रहे मैं करूंगा, इतनी खाली भावना व्यक्त की। अभी घर पे जाके करे ना करे अलग बात है, समझ में आ रहा है ना। यहां अभी उसने अमल नहीं किया है, खाली यस सर किया है। पाद सेवनम में क्या होता है, यस सर ना नहीं कहेगा, वो कोई भी बात की ना नहीं कहेगा, लेकिन करना ना करना अभी भी उसके मन की मर्जी, जैसे अभी आप कर रहे हो, है कि नहीं है? शरण, तो शरण स्टेज में अटकी है बात। अब नेक्स्ट स्टेप, अगर शरण, जो शरण करता है वो रण से मुक्त होता है, यानी यहां वहां भटकने से मुक्त होता है। आपको भटकाव बंद करना है तो जो मुक्त है उसका शरण ग्रहण करना है, आसान तरीका है। नहीं नहीं एनु शू काम सांभ, हूं ए मारी रीते करीश, ने कर तारी रीते कर, टाइम बढ़ी जैसे बीजू का ही नहीं, टाइम बढ़ जाएगा, लंबा हो जाएगा। जो शॉर्ट में काम होने वाला था, हाँ दो दस पांच दस साल में, वो पांच दस भाव या पांच दस करोड़ साल हो जाएगा। शरण शॉर्ट, अपना रास्ता इतना शॉर्ट हो गया, ये पाद सेवनम तक आ गए। इसके बाद और एक स्टेप, अभी डॉक्टर का हमने सुन लिया, लगा दिल में भी लगा नहीं ये बोल रहे है सही बोल रहे है, अब तक हमने अमल नहीं किया है उसका, खाली प्रिस्क्रिप्शन लेके आए, गोली भी लेके आए, ला के तो रख दिया, हवे विचार करे आम पढ़ू के नहीं, मैं पढ़ू के नहीं, पढ़ू के नहीं, खाऊं के नहीं, खाऊं के नहीं, इसमें अभी भी 50-50 है कि नहीं, 50-50। शरण में क्या है, 50% यस हो गया, 50% रह गया। थर्ड स्टेप में क्या आ गया, समर्पण, समर्पण, मात्र अर्पण नहीं, कैसा अर्पण, समर्पण, यानी कि समझते हुए, समझदारी पूर्वक का अर्पण भाव, समझदारी पूर्वक का अर्पण भाव। यस सर आपने जो बताया मैं सुन लिया हूं, अब मैं मेरे जीवन में उतारता हूं, आपने जो गोली लिखा, जो प्रिस्क्रिप्शन दिया, जो जो भी रास्ता बताया, परेची बताया, कैसे उठना, किससे खाना, कैसे पीना, क्या खाना, क्या नहीं खाना, कैसे खाना, कितने बजे करना, क्या करना, सब लागू कर दिया। लागू करना उसको क्या कहते हैं, समर्पण, समर्पण, अपने दिमाग को न वापरते हुए सामने का दीवा जो रास्ता बताया हुआ है उस पे चलने की शुरुआत, समर्पण। जैसे जैसे समर्पण करते गए वैसे वैसे हमारे जीवन में, जैसे आप डॉक्टर की दवाई खाएंगे तो पता चलेगा क्या रिजल्ट आ रहा है, जिस रिजल्ट के लिए आप गए वो रिजल्ट आ रहा है कि नहीं, पता चलेगा कि नहीं, हाँ कि शरण करने से पता चल जाएगा, समर्पण करना पड़ेगा ना, अपने आप को उस आग में झोंकना पड़ेगा ना, जो रास्ता बताया वैसे चलना पड़ेगा, वो चलने को कहते हैं समर्पण। समर्पण हो गया और जब चलेंगे चलेंगे तो रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। तो भगवान कहते हैं मेन काम कहाँ है, ये तीसरे स्टेप में है समर्पण। अहो भाव, किसी की बात सुनना यहां तक ठीक है,
90% लोग यहां अटक जाते हैं, कहां? शरण में। समर्पण होता तो बात बन जाती। शरण व्याख्यान प्रवचन सुन के, हाँ बहुत बढ़िया था, बहुत बढ़िया था, बहु मजा आई। हाँ आ वक्त ना पर्युषण बहु बहु मजा आई, त्या गया था ओला रुतंबरा में, बहु मजा आई। अलग हतु कई खबर नहीं, सारू हतु, मजा आई। हो गया निवाड़ा जीरो, सारू हतु, खाई पीन घर भेगा। हाँ आऊ करू छे, ऐसा करना है कि समर्पण करना है? हाँ कितनों को समर्पण करना है बोलो तो फिर बात करें आगे। रात तो इतने भैया सब सेवकों को आ जाओ, इतने घर आके अपनी लाइन में आने वाले वो सब लास्ट लाइन बैठी है ना, वो बोलते हैं हमारे जैसे पागलों की जमात बड़ा नहीं है अभी ज्ञानात्मक पागल सेवक वो ही होता है। हाँ ये बेस्ट इन्वेस्टर ऑफ टाइम होता है सेवक। कौन होता है? बेस्ट इन्वेस्टर ऑफ टाइम, यस। और जिसको ये टाइम की कीमत है वो इन्वेस्ट एसी में करेगा, सेवा में, और इसी को समर्पण कहते हैं। क्योंकि अल्टीमेटली हमें समर्पित क्या करना है? समय को समर्पित करना है, बात खत्म। और जिसने हासिल कर लिया है उसके उसकी निशाना में आ गए, बात खत्म। बाकी उनकी जिम्मेदारी है, वो अपनी जिम्मेदारी रहती नहीं है। आप एक डॉक्टर के निगरान में आ गए, आपके उसके बीच में अनुसंधान हो गया, तो आपकी चिंता ज्यादा है कि उसकी? हाँ उसकी, लेकिन आजकल के जमाने में वो भरोसा नहीं है, कुछ भी हो सकता है कि नहीं? जिस समय आज के जमाने भी राक्षस में राक्षस जैसा डॉक्टर हो, लेकिन आपका नमन शरण और समर्पण सही हो, तो उस राक्षस को भी भगवान बनना पड़ेगा। हमारे अंदर कचास है, उसी के लिए हम उसके शिकार बनते हैं। मैं पहले से कहता हूं, चाइल्ड गिव्स बर्थ टू पेरेंट्स, पेरेंट डज नॉट गिव बर्थ टू चाइल्ड। शिष्य गुरु को बनाता है, गुरु शिष्य को नहीं बनाता है। वैसा ही इसमें है। हाँ सोच के समर्पण हो जाना, हाँ। लेकिन सामने वाले की तरफ कभी कभी हमारी बुद्धि काम करती है, उसके ऊपर हमें नेगेटिव थॉट्स भी कभी कभी आना स्टार्ट हो जाता है कि इसने ऐसा मेरे साथ किया, इसने ऐसा किया। मैं चाहे व्यक्ति की बात करता हूँ चाहे भगवान की बात करते हैं, तो हम लोग बोलते हैं कि बुद्धि को हम समर्पण कर दे समर्पण, लेकिन बहुत ट्राई करते हैं फिर कभी कभी जैसे वो बुद्धि का कभी कभी सडनली दिमाग में आ जाती है, ऐसे माहौल कभी कभी आते हैं, कोई एक से हमारा फ्रेंड सर्कल रिलेटिव, अरे तू क्या कर रहा है, क्यों ये, तू तो बहुत धार्मिक है, तो कभी कभी वो ऐसा संजोग पैदा हो जाता है, तो हमें समर्पण हम लोग हो भी जाते हैं, शरण भी हो जाते हैं, नमो भी कर देते हैं, लेकिन कभी कभी वो अवरोध बन जाते हैं, तो वो अवरोध को सामना करने के लिए हमें क्या करना चाहिए? क्या करना चाहिए? मेरी फौज में आ जाओ। नहीं मैं जोक नहीं मार रहा हूं, बहुत सीरियस बोल रहा हूं। ये जो साइंस ऑफ डिवाइन लिविंग नौकार मंत्र योग की जो शिविर है इसी के लिए है। वो खाली एक शिविर नहीं है, वो एक परिवार है, परम आनंद सत्संग परिवार। ये सब जो भी चल रहा है ना, ये सारे कार्यक्रम परम सुख जीवन विकास केंद्र के माध्यम से चल रहा है, और इसके द्वारा ये जो शिविर होती है, शिविर में आप जुड़ेंगे, उसके बाद में ये एक आपको माहौल मिलेगा। यू रिक्वायर, जैसे हमको हम अपने माँ के कोख में 9 महीने निकाले ना, उसके लिए माहौल चाहिए था ना, एक डेवलपमेंट करने का उस स्टेज तक। जब तक हम वो स्टेज में ना आए तब तक हम कोख के बाहर नहीं आ सकते, अगर आ गए प्री मैच्योर तो हाल खराब हो जाएंगे ना। इसी प्रकार इस मार्ग पे चलने के लिए भगवान ये कहते हैं कि तुझे ऐसा समागम चाहिए,
क्योंकि जब तक तू तैयार नहीं होगा ये दुनिया जो है इसके लिए, तब तक तू समागम के बगैर तैयार नहीं हो सकता। उसी का ये प्लेटफॉर्म है परम आनंद सत्संग परिवार, जो ये नौकार मंत्र योग की शिविर के द्वारा वो परिवार मिलता है। हाँ, और फिर जैसे जैसे ऐसे लोग के बीच में हम रहना शुरू कर देते हैं, व्हाट यू सेड इज एब्सोल्युटली राइट। आपने जो वेदना व्यक्त की ना, आपने ये जो शब्द इस्तेमाल किए कि मेरा फ्रेंड सर्कल बोलेगा ये आउटडेटेड है, हूँ भगवान भगवान करे जा को दिवस है, भगवान भगवान कर तो तू तू जाने हमारी हाथे हूँ काम रहे जा। बस वही हो। एंड वी फील इनसिक्योर कि भाई आ लोगों नहीं है तो मारू केम थसे, मारो कोई मित्र नहीं हो तो हूँ केवी रीते करीश, है आवा लोग तो जुए ने मने नीचो वाला बराबर नीचो आए मानस नीचो आए के कहीं नहीं तो दोस्त नो वगर रेव है ना, एकलता में रेव है ना करता आ राक्षस सारा आ पर्याय नथी। पर्याय आपने जेवो भगवान जेवो रस्तो बतावी रहा छे एवा सारा लोको पण आ दुनिया में घणा छे, अगाध छे। हाँ, एवो एक परिवार, हाँ एवो परिवार छे, एना समागम में आवशू। आवा रोज आपणे विचारशू, काम धंधो नौकरी घर बार बैरी छोकरा जे कई पण होय ए बधु व्यवस्थित चालशे जेम चाले छे, एमां एमां कई खराब नहीं थाय, एमां उल्टानुं सुधरशे। ये हमारे जो परिवार में जो लोग जुड़ते हैं ना, पहला एकलो आवे का एकली आवे, पछी जो एकली आवती होय तो लो एकलो जो आवे के आने संभाळवावाळुं कोण निकळी गयुं छे। हाँ, मारा दर्शन करवा आवे खास, क्या आ आखी जन्म हूँ आटला 10-25 वर्ष में थाकी गयो पण आने 2-3 महीना में केवी रीते काम कर्युं, मेहनत कर्युं, भाई हूँ करतो ज नथी, आ बधुं अहींया आ बैठा छे बाजू में एटले बे राख्या छे, हाँ आपणुं काम ज नहीं, भाई मने बचावी लेजो। हाँ, एटले आ प्रभुनी एटली असीम कृपा छे, प्रभु की ऐसी असीम कृपा होती है। अने और ऐसे जब कृपा होती है ना तो ऐसा समागम मिल जाता है। जो आपने वेदना व्यक्त की है ना बहुत जबरदस्त की है, आपके अंदर वीरत्व है इसलिए आप बोल पाए हैं, आपने ये माइक उठाया ना यही आपका वीर है, वीरत्व है। बस अभी आगे एक स्टेप आगे बढ़ना है कि ऐसे समागम जो आप ढूंढ रहे थे वो आप वहां तक पहुंच गए हो, जुड़ जाओ इमीडिएटली। यू विल गेट ऑल्टरनेटिव्स फॉर वॉट यू वॉन्ट टू एक्चुअली लिव। आज तक ऑल्टरनेटिव नहीं था तो आप उसी के अंदर कीचड़ में फंस रहे थे, नाउ यू हैव गॉट द ऑल्टरनेटिव इमीजिएटली आफ्टर दिस सेशन ज्वाइन। यस, क्योंकि ऐसे लोग भी हैं जो हमको ऊपर लेके आते हैं। आज हम जो जिन लोगों के बीच में रहते हैं ना टांग खींचने वाले, बार बार जरा भी बाई चांस हम उनके आगे निकल गए ना, बोले हम मारा थी आगे जाए खेचे नहीं, चल अपने 5 जन मड़ी ने खेची काढ़ी आज ने आउज था, ऐसा ही होता है। और हम कभी जो चाहते हैं वो पा नहीं सकते हैं। तो नमन शरण और समर्पण योग्य देव, योग्य गुरु और योग्य मार्ग, ये 3 चीज मिल जाए तो काम बन जाए। वो तीनों चीज आपको मिलेगी यहाँ पर, ये परम आनंद परिवार में आप जुड़ जाओ, ये नौकार मंत्र की शिविर में जुड़ जाओ। लाइफ टाइम, दिस इज फॉर लाइफ टाइम, इट इज नॉट फॉर 1 month, 2 month, 3 months, ऐसा नहीं है। और जीवन की हर समस्या व्यवहार में जीते जीते, ये जितना मार्ग बताया यहाँ आपने सुना है पता नहीं मुझे, लेकिन ये जितना कल से लेकर आज तक जो भी रास्ता भगवान बता रहे ये मेरे व्यवहारिक लाइफ के लिए, डे टू डे लाइफ दोनों पैरेलल चलता है। ये अध्यात्म और मेरी लाइफ ये दोनों पैरेलल चलता है। भगवान ने मार्ग ऐसा ही दिखाया जो जीवन में उपयुक्त हो। जीवन और धर्म ये अलग चीज नहीं है। आज तक हमने जो सुना है देखा है वो हम दो अलग पैकेज बना दिए। मांस खावण तो क्या है पर्यूषण मांच कराए करने भाई गम्मे त्यारे है। मांस खावण यानी क्या, 30 दिन खाना नहीं उसको मांस खावण बोलते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। 1 मास तक ऐसे नमन शरण समर्पण करना उसको मांस खावण बोलते हैं, बोलो।
कसायों को दूर करने के लिए उपवास करते हैं हम लोग, कसायों को कसायों दूर થઈલા માટે ઉપવાસ કરી. હા કસાયો, એ કસાયો માટે નથી કરતા, હવે અહીંયા આવશો એટલે ખબર પડશે. આ કસાઈને પકડ્યા ને દલાલ છે કસાઈ. કસાઈ શું છે? દલાલ. દલાલ છે, કસાઈ ઇઝ મિડલમેન. એને પકડવાથી, દલાલને પકડવાથી કોઈ દિવસ સોદો નહીં થાય, કારણ કે દલાલને માલિકનો દરજ્જો આપ્યો તો સોદો ન થવાનો. દલાલી દલાલ છે, સમજી લેવાનું. અને દલાલી નિર્ભર છે બીજા ઉપર, તો એ કોના ઉપર નિર્ભર છે એને પકડો. સમજાય વાત? એને પકડો. બેન પણ કસાઈ કહેતા હતા, આ કસાઈને પકડવા જેવા જ નથી. કસાઈને પકડશું તો દલાલ શું કરે? પોતાનો સોદો ન થાય તો શું કરે? ગોલ ગોલ ફેરવે. બસ આ કસાઈ એવા જ છે, ગોલ ગોલ ફેરવે. ક્રોધ માન માયા લોભ, ક્રોધ માન માયા લોભ. ક્રોધ ઓછો કરો, માયા ઓછી કરો, લોભ ઓછો કરો, માન ઓછું કરો. આ કોઈ દિવસ ઓછું થવાનું. તો કેનીથી ઓછું થશે? તો કે આ છ સાયન્ટિફિક પ્રોસેસથી ઓછું થશે. આ આ સાયન્ટિફિક છે, આ ટુ ધ પોઈન્ટ છે, રૂટમાંથી કાઢશે. હે, દાંત ખરાબ થયો છે કોઈ દિવસ? થયો છે? એક વાર થયો તો એમાં રૂટ કેનાલ સિસ્ટમ હોય, ખબર છે? ખબર છે નહીં શું કરે એમાં? ડોક્ટર સ્કેન કરે. હા નહીં, દાંતની રૂટમાં જાય ને પછી એનું નિવારણ કરે એટલે દુખવાનું બંધ થઈ જાય. બંધ થઈ જાય. બોલો, આવો દુખાવો બંધ કરવો છે તો શિબિરમાં આવી જજો. આખું નમન શરણ સમર્પણની જે વાત કરીએ છીએ ને, નૌકાર મંત્રની અંદર, નૌકાર યોગની અંદર આખી પ્રક્રિયા છે. કે આ નમન શરણ અને સમર્પણ, એ નમન શરણ સમર્પણ મેરે જીવન મેં કેસે આયે, કિસ પ્રકાર મેં લા સકતા હું, યે એસા લાના જરૂરી હૈ, યે હમ સમજ મેં સમજ રહે અભી ફિલહાલ, લેકિન પ્રેક્ટિકલી કેસે લાના, યે આપકી સમસ્યા હૈ ના? હા વહી સમસ્યા હૈ, કે મેં ભગવાન કે પ્રતિ યા કિસી વ્યક્તિ કે પ્રતિ હમ સમર્પણ તો હો જાતે, એકદમ ઉસસે લગાવ ભી હો જાતે, એકદમ ઇતના પ્યાર હો જાતે જૈસે માં ઓર બેટે કે બીચ. લેકિન કભી કભી બેટે કો ભી માં કે પ્રતિ નેગેટિવ થોટ્સ આતે હૈ કે માં ને મેરે સાથ એસા ક્યું કિયા, લેકિન માં કા એસા ભાવ નહીં હોતા હૈ. તો એસે સંજોગ મેં હમે ક્યા કરના ચાહિયે, કે એસે એસે જૈસે મેં આપકે સમર્પણ હો ગયા, ભગવાન કે પ્રતિ સમર્પણ હો ગયા, તો કભી કભી વો રસ્તે મેં હમારી જબ ગાડી ચલતી હૈ તો ભી કભી વો રુકાવટ આ જાતી હૈ. રુકાવટ, હા આપ જો અભી બોલ રહે ના કે માં કે પ્રતિ ભી અભાવ આ જાતા હૈ, તો ઉસકા કારણ ક્યા હૈ? ક્યોંકિ હમને યે જૈસા હનુમાન ને પ્રેમ કિયા, જૈસે ગૌતમ ગણધર ને પ્રેમ કિયા, એસે હમ પ્રેમ નહીં કર પા રહે હૈ. તો ઉસકે બીચ મેં અડંગા ક્યા આ ગયા? બુદ્ધિ, લોજિક, તર્ક આયા કે નહીં? તો ઇસ તર્ક કો હટાને કા રાસ્તા ક્યા હૈ? કોઈ એક પ્રેમ હૈ, પ્રેમ કરતે રહો. કૈસે કરેંગે પ્રેમ? કોઈ ભક્તિ સે, ફિર સાધના સે. અભી કરના હૈ બોલો, પ્રેમ સિખાઉં મેં? અભી અભી જસ્ટ નાઉ. હ, આપ કૈસે ભી હો આઈ લવ યુ, આપ કૈસે ભી હો આઈ લવ યુ, આપ કૈસે ભી હો I love you, aap kaise bhi ho, I love you, I love you, I love you, I love you because of you, I love you, I love you, I love you in spite of you, aap kaise bhi ho I love you, aap kaise bhi ho, I love you, aap kaise bhi ho, I love you, aap kaise bhi ho, I love you, I love you, I love you, I love you because of you, I love you, I love you, I love you in spite of you. Aap kaise bhi ho, I love you, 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 love you.
गया जवाब, मिल गया। हाँ यहाँ तर्क हट गया, ये ऐसा प्रेम में किससे करूंगा, मैं देखो मेरे पास ऑप्शन ही नहीं है। ये नमन शरण और समर्पण क्या बता रहे हैं कि अगर तू तर्क में गया तो तू गया। मैंने बिना कारण प्रेम करना शुरू कर दिया तो शुरुआत में तकलीफ हो जाएगी शुरू में, लेकिन लंबे दौर में हम विजय पा लेंगे। इसी वैसे यही जिन बनने की फॉर्मूला है। जिन वो ही बन सकता है, जिन यानी परमात्मा, जीतने वाला, जिन यानी जीतने वाला। किसके किसके ऊपर जीत हासिल करनी है, अभी बोलो वापस कसाई के ऊपर कसाई के ऊपर नहीं, मेरे खुद के ऊपर, मेरे खुद के ऊपर। हाँ कसाई तो क्या दलाल है, मेरे खुद के ऊपर जीत हासिल करनी है। कैसे करनी है, सिंपल। हाँ सुबह आप थे, सुबह नहीं था, नहीं थे ना, तो सबसे पहले निर्णय लेना पड़ेगा क्या, यहां आने के लिए। हाँ यहां आने के लिए या यहां टिकने के लिए क्या करना पड़ेगा मैं बताता हूं यहां आ तो गए अभी टिकना पड़ेगा ना तो टिकने के लिए क्या करना पड़ेगा, बोल मनवा बोल मारे नथी थवो हैरान, बोल मनवा बोल मारे नथी थवो हैरान, के मारो पाको छे निर्धार, के मारो पाको छे निर्धार, के मारे नथी थवो हैरान, बोल मनवा बोल मारे नथी थवो हैरान, के मारे नथी, के मारे नथी, मारे नथी, के मारे नथी, मुझे नहीं होना परेशान परेशान परेशान, बोल मनवा बोल मुझे नहीं होना परेशान, बोल मनवा बोल मुझे नहीं होना परेशान, के मारे नथी प्रभुजी नथी, प्रभुजी नथी थवू हैरान हैरान हैरान, बोल मनवा बोल मारे नथी थवू हैरान, बोल मनवा बोल मनवा बोल मनवा बोल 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 नथी थवू हैरान, मारे नथी थवू हैरान, मारे नथी थवू थवू हैरान भाई नहीं ने बस तो हैरान नथी थवू ई हर व्यक्ति नी साथे पेला मन मा बोलजो, पछी भले ई ना ईज मित्र होय हैरान नहीं करे, एम नहीं के वेवलो छे, एनी भाषा ज बदलाई जशे। एटले अहींया व्यक्तिओ बदलवाना नथी, जे आपणो साथ अने संगात छे एने नथी बदलवाना, पण आपणी अंदर जे खामी छे एने बदलवानी छे। केवी रीते बदलवानी, तो एनी फॉर्म्युला पेला निर्णय लेवो पड़े। काले निर्णय लीधो तो भगवाने शू कीधु, सिक्स साइंटिफिक प्रोसेस में पेला निर्णय लेवानो, पहले निर्णय लेना पड़ेगा मुझे नहीं होना परेशान, उसके बाद दूसरा काम करना, जे मड़े एने शू कहेवानु, नमो नमो जीराणम। आ धार्मिक भावना छे के शू छे, आ ધાર્મિક ભાવના ને સાયન્ટિફિક રીતે આપણે કહે ને બોલું એકદમ નમો જીરામ, એટલે આપણે એને સમર્પણ। તમારો કોઈ મુસલમાન મિત્ર ખરો? હા છે છે। સલામ અલેકુમ। સલામ અલેકુમ એટલે શું? એટલે નમો જીરામ। સલામ અલેકુમ હું શું બોલ્યો, બેવનો અર્થ એક જ છે, બોલો थियो के नहीं, हुआ के नहीं। हाँ यही तो है, सलाम। आपके अंदर रहे हुए अल्लाह को मैं सलाम कर रहा हूं, आपके अंदर रहे हुए परमात्मा को मैं वंदन करता हूं, नमो जिराणम। थई गयू?
હવે એ તમારો મિત્ર બને કે નહીં બને હે આ ગાળા પી કે મિત્ર બનાવ્યો મિત્ર બનાવ્યો હા ને પાછું અંદર ત્રીજો નિર્ણય લીધો શું તમે ગમે એવા હો આઈ લવ યુ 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 આ સમર્પણ છે યે હે સમર્પણ આપ કેસે ભી હો આઈ લવ યુ યહી તો ઇસી કો સમર્પણ કહેતે હૈ ઉસમેં ઇન્વર્ટેડ કોમા કન્ડિશન એપ્લાય નહીં હોતા હૈ આપ કેસે ભી હો આઈ લવ યુ યે વન સાઇડેડ લવ અફેર હૈ વાહ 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 આપ ફરીથી બોલો ને જરા બીજાને સંભળાય ને બધાને હા અહીંયા આ વાતાવરણમાં માન્યતા એકદમ દ્રઢ થાય છે રુચિ ઉત્કૃષ્ટ થઈ જાય છે એટલું ગમી જાય છે પણ ઘરે એવા સંયોગોના દબાણ આવે પાછા એને જ મોડલ મળે એટલે આપણું બધું ઉતરી જાય ચડાવેલું અહીંયા માંડ માંડ ચડાવ્યું ત્યાં જઈને ઘરે જઈને પેલા ધડાકામાં જ એન્ટ્રીમાં જ ઉતરી જાય ના એન્ટ્રીમાં ઉતરે નથી ઉતરતું એન્ટ્રીમાં કઈ વાંધો તો સારું છે બહુ ઘૂટેલું એટલે એન્ટ્રીમાં તો ના ઉતરે પછી વધારે દબાણ આવે ને ઉતરી જાય પછી બહુ પસ્તાવો થાય જો હવે આ પકડવાનું આપણે દબાણ ક્યારે આવે દબાણ ત્યારે આવે જ્યારે આપણે એની સાથે લડીએ દબાણ ત્યારે આવે ને દબાણ કેના દ્વારા આવે બુદ્ધિ દ્વારા આવે હવે અહીંયા શું કીધું તમે ગમે એવા હો આઈ લવ યુ હવે એની જગ્યાએ શું બોલવાનું તમે ઘેલ સફા છો આઈ લવ યુ હવે આનાથી વિશેષ શું કહું બોલો તો આ જે દુઃખ થાય ને પ્રેશર ને દબાણ ફ્યુઝ ઉડાઉન પેલ કહી દીધો મોઢે નહીં કહેતા મનમાં બોલવાનું આ ભક્તિ યોગ કહેવાય આને ભક્તિ યોગ ધીસ ઇઝ સમર્પણ આનું નામ સમર્પણ ભાઈ સમજ્યા ને જો તમારા લીધે બીજાને ફાયદો થાય છે આ તમારા એકલાનો પ્રોબ્લેમ નથી તમે વીર છો તમે પૂછ્યો પ્રશ્ન આ પ્રશ્ન અહીંયા જેટલા બેઠા છે ને બધાનો છે એક કે એક જણનો છે હા આ બેન પણ જે પૂછી રહ્યા છે ને આ બધાનું ફ્યુઝ આમ જ ડાઉન થતું હોય હા આ બેનને પૂછ્યું ને તો બધાને લાભ થયો યા આ બેન બોલ્યા સારું થયું આને પૂછી લીધું એટલે અમારું ઘરે જઈને ફ્યુઝ ન ઉડે હે આ ભાઈ અમારા ચેન્નઈથી આવ્યા છે હવે એનું ફ્યુઝ કેવું પાછું બી ચેન્નઈથી ફોડી ફોન કરે મેરા ફ્યુઝ ઉડ ગયા એટલે આ ફ્યુઝ ન ઉડે હવે ફ્યુઝ ન ઉડે ઇસકે લીએ યે રાસ્તા હૈ તો આમાં શું છે આપણે બુદ્ધિની સાથે લડાઈ કરીએ છીએ આ જો રોજવાળું શરૂ કરી દીધું હું અહીંયા મનોમન બોલું છું નમો જીણાણમ માન મન મોઢે પણ કહું છું નમો જીણાણમ પણ કાંઈ એનામાં કાંઈ ફરક નથી પડતો એટલે દબાણ વધ્યું ને એનામાં ફરક નથી પડતો એનાથી દબાણ વધે છે તમે ગમે એવા આઈ લવ યુ આપ કેસે ભી હો આઈ લવ યુ તો દબાણ ક્યાં વધવાનું બતાવો મને આગળ પાછળ બરોબર રહે છે સંયોગ ટાઈમે જતું રહે છે ક્યારે ક્યારે જતું રહે જ્યારે આવું બધું ઘર્ષણ થાય ત્યારે પણ તમે આપે જવાબ આપી દીધો હા એટલે મળી ગયો મળી ગયો ને કાલે પાછા મળજો આજે મોડલ ને મળી આવજો કાલે આપણે તપ યોગમાં પાછું જોશું હા આવશો ને કાલે હા બસ જલસા કરો યસ સોલ થયું ભાઈ થઈ ગયું સોલ થોડું થોડું થયું ને કાંઈ વાંધો નહીં પૂરું નહીં થાય આ એક દિવસમાં ભગવાન ન બનાય ભગવાને 8 દિવસ રાખ્યા છે કે ભાઈ 8 દિવસ મળજે મને મળતા રહેજો હા આ આ રસ્તો એવી જ રીતે છે એ રાસ્તા હે ના એસા હૈ કે બાર બાર ઇસકે સાથ સંગ કરના પડેગા સંગ ક્યારે થાય આવી આવી પ્રવૃત્તિઓ આવી સેવાઓ આવા સત્સંગમાં આવા પર્યુષણમાં જોડાઈએ એસે સંગ મેં હમ જુડતે હૈ એસે માહોલ મેં હમ આતે હૈ બાર બાર આના પડેગા ક્યોંકિ હમારે કરોડો સાલ કે એસે સંસ્કાર હૈ જો બાર બાર હમે વાં ધકેલ લેકે જાતે ये एक साल का दो साल की बात नहीं है करोड़ों साल के हम संस्कार लेकर आए हैं इतना सारा करोड़ों साल का काम हमें इतने 50-60 साल में करना है और जब जागे तब तक तो उसमें से 60% तो खत्म हो गए हुए कि नहीं हाँ तो
तो अभी जो बचे हैं उसमें हमको जागरूक रहना है, और जागरूक रहने के लिए ऐसा समागम की आवश्यकता है। ये सबको बता रहा हूं तुरंत से तुरंत। हाँ, ये से सत्र पूरा होगा वहां जाके सबका सिर खाना शुरू कर देना, भाई हमारे जोड़ा हो। हाँ, ये दिस इज द बेस्ट मेथड, क्योंकि लाइक माइंडेड पीपल ओनली विल गिव यू बूस्ट। ऐसा माहौल, ऐसी फ्रीक्वेंसी, ऐसे हमें सहायक वातावरण मिलना सबसे पहला दुर्लभ है। ऐसा वातावरण मिलेगा नहीं, पूरा जग ढूंढ के आ जाऊं, ऐसा वातावरण नहीं मिलेगा। और ऐसे वातावरण के अंदर ऐसे लोग भी नहीं मिलेंगे। ये दोनों चीज है, और ये दोनों चीज कहां हासिल हो सकती है? मात्र ऐसे माहौल में, ऐसे भगवान की निशा में संभव है, बाकी नहीं है। ऐसे कापा कापी कटा कटी वाला जगत, मॉडर्न वर्ल्ड के अंदर एक दूसरे को हम खाने बैठे, काटने बैठे, ऐसे जगत में भी ये संभव है। एंड दैट ओनली कैन बी ब्रॉट बाय कंटिन्यूअसली कमिंग इन कनेक्शन, मीटिंग देम। समझ में आ गया? तो समर्पण अभी किसका करना है? ऐसे माहौल को पकड़ के रखने में, ताकि हम फिसल ना जाए अपनी लाइफ में। क्योंकि लाइफ में रोज नया आएगा, रोज नई बात आएगी, व्यक्ति वो ही रहेगा, व्यक्ति इज रह से, पर रोज नवी बात आवशे, रोज नव कारण मळशे, એટલે પાછા અટકી જશું। બુદ્ધિથી કામ કરશું તો, બુદ્ધિ સે કામ કરેંગે તો વાપસ અટક જાયેંગે। તો એસા સમાગમ બાર બાર કરના હૈ। હા, ક્યાં રહો છો ભાઈ? ખારઘર। હા, તો હવે પર્યુષણ થાય મુલુંડમાં, પાછા આવજો ત્યાં પણ। એટલે ધીસ ઇઝ હાઉ યુ ગેટ કનેક્ટેડ વિથ ધીસ ડિવિનિટી। તો નમન, શરણ, સમર્પણ, और लास्ट स्टेज है आत्मनिवेदनम, यानी कि आत्मसमर्पण। आत्मसमर्पण, ये स्टेज में कोई मेहनत नहीं करना है। मेहनत कहां करना है? समर्पण में। मेहनत क्या करवानी छे? समर्पण। जे कहीं पर अड़चन क्या आवानी छे? अड़चन कहां आएगी हमको? समर्पण में। तो ये जो समर्पण का भाव है उसको टिकाने के लिए, जैसे भाई साहब ने पूछा रास्ता क्या है, रास्ता सत्संग और सेवा। सत्संग और सेवा, बार बार ऐसे संघ में आना, उसी को सत्संग कहते हैं। और ऐसे संघ में रहते रहते हमारा जीवन सतरूप बनाना, जीवन सतरूप बनाना। यहां से जितना सीखा उसका कम से कम 2% भी हम जीवन में उतारेंगे तो एक स्टेप आगे बढ़े। वापस एक महीना हो गया, एक महीने में और 2% आगे बढ़े तो और थोड़ा बढ़े। तो कब होगा? आप मोबाइल चार्जिंग करते हो ना, कि एक चार्जिंग में पूरी लाइफ चलता है? बार बार करना, बार बार नहीं, रोज करना पड़ता है, ऐसा बोलो। हाँ, रोज चार्जिंग करना पड़ता है। ऐसे ये चार्जिंग है सत्संग और सेवा, ये चार्जिंग है, ये चार्जिंग करना पड़ेगा। यहां मुझे सब कुछ आता है, जिस दिन हो गया ना उस दिन बेड़ा गर्ग समाप्त। उस दिन बेड़ा गर्ग, मुझे सब कुछ आता है, गया काम से, मने बधु आवड़े छे। आज सुबह हमने ये तय किया, सु कहिरु नकी, मने कई नथी। हाँ, इसको आने भक्ति योग कहवाय, आनु नाम समर्पण। मने कई नथी आवड़तु एनु नाम समर्पण, पण आ बधाने न कहवाय। हाँ, पाछू बदन नहीं कहवा पड़ता कि आ डोबो छे, आओ बदन न कहवा। ज्यां आपणे आपणुं हित जे समझी सकता होय ने आपणा उपर कृपा करी सकता होय एने कहवाय। समझाय छे ने? हाँ, एटले आ ये है रास्ता भक्ति योग का, नवदा भक्ति, और जिन मार्ग के अंदर नमन, शरण, समर्पण और आत्मसमर्पण। इसके अंदर मेहनत कहां करनी है? नमन शरण में, तो नमन में अहोभाव, शरण में सुनना, जो बोलते हैं वो सुनना। हमणा मैं जे कीधु तमारा माटे शरण थयु, बराबर छे?
હવે સમર્પણ ક્યારે આવશે? જ્યારે તમે જીવનમાં પાછા ઘરે જશો આજે, એટલે જે સાંભળ્યું છે એ જીવનમાં અમલ કરવાની કોશિશ કરશો, કોશિશ કરશો કે અમલ કરશો. બરાબર, કોશિશ કરી તો ગયા કામથી, ફેલ નિશ્ચિત છે. જે વ્યક્તિ કહે કે હું કોશિશ કરું છું, ઇટ ઇઝ અ નાઇસ વે ઓફ સેલિંગ ટેલિંગ આઈ કેનોટ ડુ, હું પ્રયત્ન કરીશ, એટલે સમજી લેવાનું આ કોઈ દિવસ આ સક્સેસફુલ થવાનો નથી. બીકોઝ જ્યાં પોતે જ કબૂલ કરે છે કે હું કોશિશ કરીશ, દેટ મીન્સ એને પોતામાં કોન્ફિડન્સ છે જ નહીં. જેને પોતામાં કોન્ફિડન્સ છે એ કોઈ દિવસ આવા શબ્દ પ્રયોગ ન કરે. તો યે માર્ગ કિસકા હૈ, વીર કા માર્ગ હૈ. અને વીર જ આવો નિર્ણય લઈ શકે કે મારે નથી થવું હેરાન. નમો જીણાણમ, આપ કૈસે ભી હો આઈ લવ યુ, આપ તમે ગમે એવા હો આઈ લવ યુ, કારણ કે તમે મારા જીવનમાં છો. મારી પાસે તમને બદલવાનો ઓપ્શન નથી. કોને? મમ્મીને બદલશો, પપ્પાને બદલશો, બૈરીને બદલશો, છોકરાને બદલશો, ભાઈને બદલશો, બેનને બદલશો, ઘરને બદલશો, કોને બદલશો? તો ઓપ્શન શું છે? વોટ ઇઝ ધ ઓપ્શન? મારી અંદરની વૃત્તિને બદલવાની છે, મને નથી બદલવાનું. મારી અંદરમાં રહેલી વૃત્તિને બદલવાની. તો એ કેવી રીતે બદલાય? હમારે અંદર રહી હોઈ વૃત્તિ કો બદલના હૈ તો રાસ્તા ક્યા હૈ? બસ એસે સત્સંગ સમાગમ મેં આવો ઓર એસે નિર્ણય લો, મુજે નહીં હોના પરેશાન. વ્યવહાર મેં જાઓ, આપ કૈસે ભી હો આઈ લવ યુ, ઉસકા પ્રેક્ટિસ કરો, ફિર તકલીફ આય વાપસ આ જાઓ, એક ગોલી ખાઓ, હા જીવન મેં ઉતારો, વાપસ આવો, વાપસ દૂસરી ગોલી ખાઓ, જીવન મેં ઉતારો, વાપસ આવો. હા, યે હમ કલ દેખેંગે. તપ યોગ કે અંદર ભગવાનને યહી રાસ્તા બતાયા કે એક દિન મેં કુછ નહીં હોને વાલા હૈ, ધીસ ઇઝ નોટ વન ડે વંડર. હા, ઇતને કરોડો ભાવ કા, કરોડો સાલો કા સબ કચરા જમા કરકે આયે, યો કે એક દિન મેં હોને વાલા હૈ, યા એક પર્યુષણ મેં હોને વાલા હૈ, या पर्यूषण में आठ दिन है उसमें से हम एक दिन आए उसमें भी दो घंटे आए तो हो जाएगा काम? नहीं होने वाला है. ये भगवान ने आठ दिन क्यों बनाए? इसीलिए बनाए कि भाई टेक अ ब्रेक फ्रॉम योर डे टू डे लाइफ, कम हियर, रिफ्रेश योर सेल्फ. मैं जो बताता हूं वो हिसाब से आप अपने आप को ट्रेन करो. ये प्रवचन माला नहीं है, ट्रेनिंग प्रोग्राम है. हाँ, ये प्रे ट्रेनिंग हो रहा है कि नहीं? आप ट्रेन પ્રેક્ટિકલી હો રહે કે નહીં? લાઈફ કા ઉત્કર્ષ મિલ રહા હૈ કે નહીં? રાસ્તા મિલ રહા હૈ કે નહીં? હા, યે પ્રેક્ટિકલ ટ્રેનિંગ હૈ. અબ શામ કો હમ કરેંગે, ક્યા કરેંગે? પ્રતિક્રમણ. હા, આજે ઈ ના ઈ જ લોકોને પાછા ભટકાય ને પાછો ગુસ્સો આવે ને એ બધું થાય ને, ગુસ્સા આયેગા, વો હોગા, ફિર કસાય કો પકડેંગે, આ ક્રોધ કસાય આવ્યો, આ માન કસાય આવ્યો. અરે ભાઈ, એને ઉભો જ નથી થવા દેવાનો, ઉસકો જગા નહીં દેની હૈ, હમે કૈસે નહીં દેની હૈ, આજ રાત કો હમ દેખેંગે ઉસકો. સાયન્ટિફિક પ્રતિકોણ, ભગવાનને જો સાયન્ટિફિક પ્રતિકોણ બતાયા હૈ, રહેશો ને ભાઈ? હા, પ્રતિકોણ કરજો, રાસ્તા મિલેગા, ઘણું બધું હલકું થઈ જશે, ઘણા બધા કન્ફ્યુઝન ખતમ થઈ જશે, ઘણો બધો રસ્તો ખુલી જશે. કદાચ અહીંયા જો ન આવ્યા હોત તો બીજા બુઢા થઈ ગયા હોત ને આમ ન મળત. આ જો પાછળ સફેદ વાળાને પૂછો. હા, જો સાચે જોઈ ભાઈ, એને પૂછજો કે આ તમને 60 મેં 80 મેં 70 મેં વર્ષે મળ્યું, જો મારી ઉંમરમાં મળ્યું હોત તો કેટલો ફરક પડે છે ભાઈ? પડે જ કે નહીં? બધા જવાનોને કહું છું, હા, યસ, યુ આર લકી પીપલ. ये बोल बचन यस नहीं करने का है. मैं तो बहुत जानता हूं आप अच्छी तरह. आपको ठीक है, तो ऐसा ये भक्ति योग है, प्रभु के साथ प्रेम, खुद के साथ. जो प्रभु के साथ प्रेम करता है वो खुद के साथ करता है, जो खुद के साथ प्रेम करता है वही प्रभु के साथ प्रेम करता है. और उसके ये 9 स्टेप्स देखें, उसके हमने
अरिहंत परमात्मा ने बताए हुए 4 स्टेप्स देखे, नमन, शरण, समर्पण, आत्मसमर्पण। इस प्रकार ये भक्ति योग की प्रक्रिया है। ये लाइफ के लाइफ में कुछ भी हासिल करना हो, एनी डैम थिंग इन अवर लाइफ, आप इसको इस्तेमाल करो, आपको रिजल्ट मिलना तय है, निश्चित है। कुछ पूछना है भाई? है किसी को कुछ पूछना है? कोई ना कहीं पूछू जे? अभी जाओ भाई। नमो जिनम, आए हुए सभी महानुभवों से अनुरोध है, अगर आपने अपना रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है कृपया करके अपना रजिस्ट्रेशन पीछे रजिस्ट्रेशन काउंटर पे अवश्य करवा दीजिएगा। ऊपर जो प्रभु जी विराजमान है, दोनों जो प्रभु जी ऊपर विराजमान है, शाम के सत्र के बाद, प्रतिक्रमण के बाद दोनों प्रभु जी की आरती और मंगल दीवा होगा। आप में से किसी भी महानुभव को इस आरती और मंगल दीवा का लाभ लेना है, अवश्य अपना नाम पीछे डोनेशन काउंटर पे लिखवा दीजिएगा। ऐसे अनुष्ठानों में यथाशक्ति अवश्य अपना योगदान दीजिएगा। धन का उपयोग आप अवश्य कीजिएगा। आपके पास धन की वृद्धि ऐसे अनुष्ठानों में किया गया रहेगा तो धन की वृद्धि बहुत ही फास्ट होगी, तो अवश्य उसका लाभ लीजिएगा। यथाशक्ति अवश्य लाभ लीजिएगा। आप पूरे दिन का जो 3 सत्र है उसका भी डोनेशन देके लाभ ले सकते हैं, एक एक सत्र का भी डोनेशन देके लाभ ले सकते हैं। और ऐसे भी आपका यथाशक्ति अवश्य डोनेशन देके लाभ लीजिएगा। आपके लिए बस की व्यवस्था की गई है, आपके सगे संबंधी जिनको भी आना है उनके लिए बस की फ्री व्यवस्था है, मुलुंड सेंट्रल लाइन से और बोरीवली वेस्टर्न लाइन से। मुलुंड से सुबह 7:45 को बस जवेर रोड देरासर से निकलेगी, वहां से फर्स्ट स्टॉप इज सरोदय नगर देरासर, सेकेंड स्टॉप घाटकोपर अमर महल हाईवे पे, थर्ड स्टॉप साइंस सर्कल हनुमान होटल के यहाँ, और फोर्थ स्टॉप सांता क्रूज हाईवे। वहां से ये परिसर में पहुंचेगी बस। उसी तरह बोरीवली से सुबह 8 बजे निकलेगी राजमहल होटल के यहाँ से, फर्स्ट स्टॉप बोरीवली टेलीफोन एक्सचेंज, सेकेंड स्टॉप बोरीवली जेल, थर्ड स्टॉप कांदिवली। ये पूरा रूट एसवी रोड से गोरेगांव तक एसवी रोड पे है। थर्ड स्टॉप कांदिवली रघुवंशी होटल, फोर्थ स्टॉप कांदिवली शॉपर स्टॉप, फिफ्थ स्टॉप मलाड एनएल हाई स्कूल, सिक्स्थ स्टॉप मलाड नरराज मार्केट, उसके बाद सुंदरनगर मलाड, और लास्ट गोरेगांव सिटी सेंटर। वहां से बस लिंक रोड से होते हुए ये परिसर में आएगी। हम 18 तारीख को महावीर जन्म का उत्सव यहां मनाएंगे, उस दिन स्वामी वात्सल्य है एक सदग्रस्त की तरफ से, तो आप सभी को आमंत्रित किया है। आपके सगे संबंधी फ्रेंड्स जो भी है उन सबको ले आइएगा। यहां पे आपका पूरा परिवार इस अद्भुत अनुष्ठान में और उत्सव में भाग ले सकता है। सिद्धार्थ राजा, त्रिशला माता और नन्हे से बाल गोपाल बनके जो भी महाअनुभव इसका लाभ लेगा उनके लिए शांति कलश का भी लाभ है, तो अवश्य उसका लाभ लीजिएगा। उनके साथ हम इंद्र इंद्राणी बनके यही उत्सव में अपना आनंद व्यक्त करेंगे। छोटी सी जो बालकियां हैं वो 56 दीप कुमारी बनके त्रिशला माता के साथ रहेगी, और हम सब भी इसी आनंद के उत्सव में इतने मग्न हो जाएंगे कि अपने अंदर के महावीर को अवश्य हम जगाएंगे। तो ये जो अनुभव होगा वो अद्भुत होगा, तो इसमें आप अवश्य अपना नाम पीछे डोनेशन काउंटर पे लिखवा दीजिएगा। आप तो यहाँ आ गए हैं, आपके सगे संबंधी जो यहाँ नहीं आ सके हैं उनके लिए लाइव टेलीकास्ट अभी चालू है www.namojinanam.org पे। सभी से अनुरोध है कि अवश्य अपने सगे संबंधी को जो भी माध्यम से आप प्रचार कर सकते हो उनको बताइए कि इस जो अद्भुत सुविधा हमने
खड़ी की है उसका लाभ ले। उसी तरह आज शाम को 6 बजे से पूरा भारत देश में और पूरे विश्व में ये इंटरनेट द्वारा प्रसारण हो रहा है, जो आप जहाँ पर परिसर में बैठे उसका प्रसारण पूरे विश्व में हो रहा है और पूरे भारत में हो रहा है। आप कहीं भी आपके सके संबंधी हो सबको बताएं। उसी तरह शाम को 6 बजे से 8:30 बजे तक साइंटिफिक प्रतिगमन का आज उन्हें लाभ मिल सकता है अरिहंत चैनल पे, तो अवश्य उनको जान कीजिएगा शाम 6 बजे से 8:30 बजे तक आज अरिहंत चैनल पे ये डिलेड टेलीकास्ट रिले किया जाएगा, तो अवश्य उसका लाभ लीजिएगा। आपके सगे संबंधियों को अगर आपको आमंत्रित करना है तो उसके लिए स्पेशल निमंत्रण कार्ड भी पीछे काउंटर पे अवेलेबल है। आप वहां पर विभव भाई और नीलेश भाई है उनसे वो जो निमंत्रण पत्रिका है वो ले सकते हैं और उनको आप पहुंचा सकते हैं या उनको आमंत्रित कर सकते हैं। पीछे सीडी काउंटर चालू है, ये सीढ़ियां आपको जीवन भर काम आएगी। मात्र एक सीढ़ी खाली आप चालू कर देंगे दिन भर तो भी घर का वातावरण एकदम शुद्ध हो जाएगा, तो अवश्य ये सीढ़ियों का लाभ लीजिएगा। नमो जिनाणम नाम की हमारी त्रिमासिक मैगजीन हम प्रसारित करते हैं, आपके घर कुरियर द्वारा भिजवाई जाएगी। इसका लवाजम 3 साल का है, तो डोनेशन काउंटर पे या लवाजम काउंटर पे अवश्य अपना नाम रजिस्टर करवा दीजिएगा। आप सबसे अनुरोध है कि यथाशक्ति योगदान दीजिएगा। ऊपर जो दोनों प्रभु जी विराजमान है और यहाँ पे नीचे दोनों साइड पे ये प्रभु जी को आप अपने घर ले जा सकते हो। ये अद्भुत ऐसे मित्र है जो घर पे आ गए तो घर का अवश्य मंगल ही करेंगे। जो वातावरण अभी आप यहाँ महसूस कर रहे हो वो परमानेंट आप अपने घर में महसूस कर सकोगे। तो जो भी महानुभव को ऐसे प्रभु जी को अपने घर ले जाने का भाव होता है अवश्य अपना नाम पीछे डोनेशन काउंटर पे लिखवा दीजिएगा। नमो जिनाणम। नमो जिनाणम जिया भयाणम। नमो जिनाणम जिया भयाणम। नमो जिनाणम जिया भयाणम। नमो जिनाणम जिया भयाणम। अभय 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 अभय। नमो जिनाणम जिया भयाणम। नमो जिनाणम जिया भयाणम। नमो जिनाणम जिया भयाणम। नमो जिनाणम जिया भयाणम। अरिहं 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 अरिहं। सब बोलिए अरिहंत अरिहं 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 अरिहंत
अरिहंत अरिहंत अरिहंत अरिहंत अरिहंत अरिहंत अरिहंत अरिहंत अरिहंत अरिहंत अरिहंत अरिहंत अरिहंत अरिहंत अरिहंत अरिहंत अरिहंत अरिहंत अरिहंत अरिहंत अरिहंत नमो जिनाणम जिया भयानम नमो जिनाणम जिया भयानम नमो जिनाणम जिया भयानम नमो जिनाणम जिया भयानम अरिहंत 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 सर्वमंगलमंगलम सर्वकल्याणकारणम प्रधानम सर्वमंत्राणाम ओम नमो अरिहंताणम ओम नमो अरिहंताणम ओम नमो अरिहंताणम नमो जिनाणम शाम को 7:15 बजे संगीतमय साइंटिफिक प्रैक्टिकल